श्री गुरु वैष्णवांश श्री रूपं शाग्र जातं सहगन रघुनाथ वीदं दर्श जीवं साधवेतं सावधूतं परिजन सहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्री राधा कृष्ण पादांश गण ललिता श्री विशाखावितांश नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमती राधा गोविंद स्वामिनीति नामिने नमस्ते सरस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणे निरविशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामिनीति नामिने नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निरविशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे जय जय श्री राधारमण जय जय नवल किशोर जय गोपी चित चोर प्रभु जय जय माखन चोर राधे मेरी स्वामिनी मैं राधे को जन्म जन्म मोहे दीजियो श्री वृंदावनवा राधा तू बड़वानी कौन तपस्या की तीनों लोक के नाथ है सो तेरो जय राधा माधव कुंज बिहारी जय जय राधा माधव कुंज बिहारी जय राधा माधव कुंज बिहारी जय जय राधा माधव कुंज बिहारी जनवल्लभ गिरिवर धारी गोपी गोपी जनवल्लभ गिरिवर धारी जय राधा माधव कुंज बिहारी यशोदा नंदन ब्रज जन रंजन यशोदा नंदन
Yasodhananana Vajjajana Ranjana Yasodhananana Vajjajana Ranjana Yasodhananana Vrajajana Ranjana Yamuna Tira Vancha Vanchari Jaya Radha Madhav Kunj Bihari Jaya Radha Madhav Kunj Bihari Bhaj Govind Govind Gopala Bhaj Govind Govind Gopala Bhaj Murali Manohar Nandlala Bhaj Govind Govind Gopala Bhaj Govind Govind Gopala Bhaj Jai Jai Nanda Yashoda Dulari Girivar Dhari Gopala Jai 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 Nanda Yashoda Dulal Girivar Dhari Gopala Jai Gopal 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 Jai Jai Nanda Yashoda Dulal Girivar Dhari Gopal Jai Jai Nanda Yashoda Dulal Girivar Dhari Gopala Jai Jai Nanda Yashoda Dulal Girivar Dhari Gopala Krishna Hari, Ram Krishna Hari, Ram Krishna Hari, Ram Krishna Hari, Ram Krishna Hari.
Jai Ram Krishna Hari Ram Krishna Hari Ram Krishna Hari Ram Krishna Hari Ram Ram Krishna Hari Ram Krishna Hari Ram Krishna Hari Jai Ram Shri Ram Jaya Jaya Ram Jai Ram Shri Ram Jai Jai Ram Jai Ram Shri Ram Jai Jai Ram Jai Ram Shri Ram Jai Jai Ram Dasharath Nandan Raja Ram Dasharath Nandan Raja Ram Kaushalya Nandan Raja Ram Kaushalya Nandan Raja Ram Sita ke pati Raja Ram Sita ke pati Raja Ram Tulsi Yamuna Salikam Tulsi Yamuna Salikam Jai Ram Shri Ram Jai Jai Ram Ram Shri Ram Jai Jai Ram Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna. Thank you.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Jaya Radha Shyam Sundar, Radha Shyam Sundar, Radha Shyam Sundar, Jaya Shri Radha Shyam Sundar. Radha Shyam Sundar, Radha Shyam Sundar, Radha Shyam Sundar, Radha. Jaya Jaya Prabhupada, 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 Prabhupada. Anitai Gaur Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari. युग धर्मराज हरिनाम संकीर्तन की ग्रंथराज श्रीमद भागवत पुराण की श्री कृष्ण चंद्र भगवान की श्रीमती राधा रानी की श्या बलराम चंद्र की पवन सुध हनुमान की उमापति महादेव की श्री महाप्रभु की श्रील प्रभुपाद की हिताय गौर प्रेमानंदे आराध्यो भगवान व्रजेश तनाय तदधाम वृंदावना राम्या काचिदुपाशना व्रजवधो व्रगेनया श्रीमद्भागवतं प्रमाणममालं प्रेमापुमधो महा श्रीचैतन्य महाप्रभु मतमिदं तत्रारे न पर श्रीचैतन्य महाप्रभु मतमिदं तत्रारे न पर नमः पंकजलाभाय नमः पंकज नमस्ते पंकजांगे लोकाभिरामं रणरंगधीरं राजीवनेत्रं रघुवंशनाथं कारुण्यरूपं करुणा करंतं श्रीरामचंद्रं शरणं प्रपद्ये श्रीरामचंद्रं शरणं प्रपन्ने श्रीराम मैं सब जुग जाने करहुं प्रणाम जोरी जोग पाने मनुजं मारुततुल्य वेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयुत्मुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये बुद्धिहीनतन
জানো জানিকে সুমির পবন কুমার বল বুদ্ধি বিদ্যাধিহু মোহে হরে হো কলেশ বিকার শ্রী গুরু চরণ সরোজ রজ নিজ মন মুকুর সুধারে বর্ণ রঘুবর বিমল যশো যোধায়ক ফল নমো বিষ্ণু পাদায় কৃষ্ণ পৃষ্ঠায় ভূতলে শ্রীমতি ভক্তি বেদান্ত স্বামিনেতি নামিনে নমস্তে সরস্বতী দেবী গৌরবাণী প্রচারিণে নিরবিশেষ শূন্যবাদী পাশ্চাত্য দেশ তারিণে নমো মহাবদান্যায় কৃষ্ণ প্রেম প্রদায়তে কৃষ্ণায় কৃষ্ণ চৈতন্য নামিনে বতুষে নমঃ নমো ব্রহ্মদেবায় গোব্রহ্মহিতায় চ জগদ্ধিতায় কৃষ্ণায় গোবিন্দায় নমো নমঃ জয় শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য প্রভো নিত্যানন্দ শ্রী অদ্বৈত গদাধর শ্রীবাসাদি গৌর ভক্তবৃন্দ হরে কৃষ্ণ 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 হরে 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 রাম হরে রাম হরে কৃষ্ণ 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 হরে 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 রাম হরে রাম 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 হরে হরে ওম নমো ভগবতে বাসুদেবায় কৃষ্ণচন্দ্র ভগবান কি শ্রীমতি রাধা রানী কি শ্রীল প্রপাদ কি অন্তর্রাষ্ট্রীয় কৃষ্ণ ভাবনামৃত সঙ্ঘ কি ওর সে প্রতিস্থাপিত সাপ্তাহিক রবিবার সৎসঙ্গ আপ সবক হার্দিক অভিনন্দন পরম সৌভাগ্যশ্রী বিভূষিত আমার বীচ মে শ্রেষ্ঠ বৈষ্ণব ভক্তবৃন্দ শ্রী শ্রী রাধা কৃষ্ণ মাদাবুজি ইয়াঁ পে বৈঠে হুয়ে হ্যাঁ আর হম উনকে সান্নিধ্য মেই বৈঠকে আজ ভগবত কথা কা শ্রবণ করেনে ও হমারে শিক্ষা গুরুকে শিক্ষা গুরু হ্যাঁ আমারে শিক্ষা গুরু হ্যাঁ শ্রী শ্রী লাল গোবিন্দ প্রভুজি আর উনকে শিক্ষা গুরু হ্যাঁ শ্রী শ্রী রাধা গোবিন্দ ক্ষমা কীজিয়ে না রাধা কৃষ্ণ প্রভুজি মেরি কই যোগ্যতা নেই কি মে উনকে সামনে ব্যাসপীঠ পে বৈঠো ফির ভি প্রভুজি কা আদেশ হো তো মে আজ কি কথা কা শুরুয়াত করুঙ্গা হরে কৃষ্ণ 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 হরে হরে রাম হরে রাম রামনবমী বিতে বহুত কম দিন হুয়ে হম শবো কে মন মে ভগবান শ্রী রামচন্দ্র ছায়ে হুয়ে তো রামনবমী কে ইস সুন্দর অবসর পর হম সব আজ রামকথা শ্রবণ করেঙ্গে ইস সুন্দর অবসর হমে প্রাপ্ত হুয়া হ্যা কি হম আজ রামকথা কা শ্রবণ মানো যদি এসা মন মে প্রশ্ন হো ये राम कथा क्या है भागवत कथा तो हम रोज सुनते हैं निरंतर सुनते हैं क्लास होती है लेकिन राम कथा की महिमा क्या है राम कथा क्या है ये प्रश्न हमारे मन में हो तो राम कथा के विषय में एक जगह पर बहुत सुंदर कहा गया क्या बुद्ध विश्राम
सकल जनरंजनी बोध विश्राम सकल जनरंजनी। ये राम कथा बुद्ध विश्राम। इस संसार में जो बुद्धिमान लोग हैं, इस संसार में बड़े बड़े विद्वान ज्ञानी पंडित गण जो हैं, जब वेद शास्त्रों का अध्ययन करते हुए, इस संसार के बड़े बड़े विद्वान ज्ञानी पंडित गण जब वेद शास्त्रों को पढ़ते पढ़ते थक जाते हैं, उस समय राम कथा श्रवण करते हैं। अन्य अन्य शास्त्रों को पढ़कर जब थकावट होती है, थकावट महसूस होती है, तब एक बार राम कथा श्रवण कर लेना चाहिए, क्योंकि ऐसे ज्ञानियों को, ऐसे पंडितों को, ऐसे बुद्धिमानों को ये राम कथा विश्राम प्रदान करती है। बुद्ध विश्राम सकल जनरंजनी, बुद्धिमानों को विश्राम प्रदान करती है। तो परम सौभाग्य है कि ऐसी दिव्य श्री राम कथा का श्रवण हम सब कर रहे हैं। भगवान रामचंद्र का जन्म हुआ, प्राकट्य हुआ, अयोध्या में बहुत सुंदर लीलाएं किए, कुछ बड़े हुए भगवान। तो भगवान को ज्ञान प्राप्त करने के लिए गुरु गृह भेजा गया, गुरु के घर भी भेजा गया, और बहुत कम समय में भगवान राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न जी ने ज्ञान प्राप्त कर लिया और विद्या प्राप्त करके अयोध्या वापस। बहुत सुंदर भगवान अयोध्या में है, सब लोग खुश हैं, बहुत सुंदर भगवान लीला कर रहे हैं, आचरण करके लोगों को बता रहे हैं। कहते हैं, प्रात काल उठी के रघुनाथा माँ तु पिता गुरु लवाई माता। भगवान गुरु गृह से आए हैं और भगवान प्रातः काल उठ कर जाते, ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाते हैं और अपने गुरु माता पिता के चरणों में दंडवत करते हैं। भगवान अपने आचरण से हमें सिखाते हैं कि प्रातः काल उठ के अपने माता पिता गुरुजनों को दंडवत करना चाहिए, प्रणाम करना चाहिए। लेकिन आज तो कुछ और ही हो गया है। क्या हुआ आज प्रातः काल हम लोग उठ के क्या करते हैं? हम लोग तो जैसे बहुत सारे जो भक्त लोग हैं यहाँ पे, वो तो नहीं, लेकिन आप लोग तो सब भक्त लोग हैं, लेकिन बाहर का क्या हाल है? प्रातः काल उठ के सबसे पहले चाय चाहिए, बिना चाय का प्रातः नहीं होता है। और हम लोग न्यू जनरेशन, मोबाइल चाहिए हम लोग को। प्रातः काल उठे, मोबाइल ऑन किए, व्हाट्सएप देखे, फेसबुक देखे, कितना नोटिफिकेशन आया है, कितना मैसेजेस आए हैं। है? तो भगवान रामचंद्र से हमें ज्ञान ग्रहण करना चाहिए कि प्रातः काल उठ के रघुनाथा माँ तो पितु नवा महिमा, अपने माता के चरणों में, पिता के चरणों में, गुरु के चरणों में माता नमा। एक दिन की बात, बहुत सुंदर आनंद चल रहा था, बहुत सुंदर, सब लोग खुश थे। एक दिन की बात बता दे, गोस्वामी जी कहते हैं, महर्षि विश्वामित्र जी एक दिन अयोध्या में पधारे रहे हैं। विश्वामित्र आए हैं ये सुनकर राजा दशरथ परम प्रसन्न हो गए, बहुत सुंदर यथोचित स्वागत किया, बहुत सुंदर पूजा की, चरण पखारे, बहुत सुंदर स्तुति हुई, हार माला पहनाया गया, भोजन कराया गया। और भोजन कराने के बाद, सेवा करने के पश्चात, राजा दशरथ ने विश्वामित्र से पूछा, महाराज आप बताइए आपका अयोध्या में आगमन क्यों हुआ है? तब विश्वामित्र जी कहते हैं, यशूर समूह शतावहि मोहे मैं राजन आयव नृप दोहे। हे नृप, हे राजन, मैं यहाँ पर इसलिए आया हूँ कि हम लोग यज्ञ कर रहे हैं और उस यज्ञ में अनेक असुर ताड़का सुबाहु आदि बाधा दे रहे हैं और अनेकों बार प्रयास करने के बाद भी यह यज्ञ पूर्ण नहीं हो रहा है। और हे राजन, मैं चाहता हूं कि तुम्हारा पुत्र राम और लक्ष्मण मेरे साथ चले और उन असुरों का वध करें। मैं यहां आपके पुत्रों को लेने के लिए, आपके पुत्र राम और लक्ष्मण,
इतना सुनते ही जैसे बारिश के मौसम में बादल में बिजली चमकती है, राजा दशरथ के हृदय में बिजली चमक गई। जैसे बिजली गिरने से कई वर्षों से जड़ जमाया हुआ वट वृक्ष गिर जाता है, वैसे ही राजा दशरथ भूमि पर गिर गए। इस वचन को सुनकर गिरते हुए दुखी होकर कहते हैं, चौथे पन पायो सुत चारी भी प्रवचन नहीं कहे हूँ बिचारी। चौथे पन पायो सुत चारी भी प्रवचन नहीं कहे हूँ बिचारी। हे ब्राह्मण देवता, आप क्या बोल रहे हैं, थोड़ा विचार करके तो बोलो। चौथे पन जीवन का इतना लंबा समय बीतने के बाद मुझे पुत्र की प्राप्ति हुई है और आप मेरे पुत्र को लेकर जाना चाहते हो। सब सूत प्रिय मोहि प्राण के नाही। हे ब्राह्मण देवता, मेरे चारों पुत्र मुझे प्राण से भी ज्यादा प्रिय हैं, और उसमें भी राम। राम के बिना तो मैं एक पल भी जी नहीं सकता। आप कहो तो मैं आपको हजारों गायों का दान कर दूं, आप कहो तो मैं अपनी सारी सेना को आपके साथ भेज दूं, आप कहो ब्राह्मण देवता तो मैं स्वयं दशरथ आपके साथ चलूं, परंतु आप मेरे पुत्रों को मत लेकर जाइए। राजा दशरथ की आंखों से आंसू आ गए, बोले आप मेरे राम को लेकर मैं जाइए। जैसे पानी को छोड़कर मछली मर जाती है, अपने प्राण को त्याग देती है, वैसे ही हे ब्राह्मण देवता, मैं राम को छोड़कर जीवित नहीं रह पाऊंगा, मेरे पुत्र को लेकर मैं जाइए। इस प्रकार से राजा दुखी हुए। तब वहां पर वशिष्ठ जी बैठे थे, परिस्थिति को देखकर वशिष्ठ जी ने समझाया, राजन पुत्र में इतना मोह मत करो, याद करो वह दिन ये पुत्र तुम्हें यज्ञ की कृपा से प्राप्त हुई है, यज्ञ के कारण ये पुत्र तुमको मिले हैं, और यज्ञ की रक्षा करना ये तुम्हारे पुत्र का धर्म है, और जिस ब्राह्मण की कृपा से आपको पुत्र मिला है और वो ब्राह्मण आपके पुत्र को ले जाना चाहते हैं, तो आपको रोकना नहीं चाहिए, आपको रोकना नहीं चाहिए, आप उनके साथ भेज दीजिए। जैसे ही वशिष्ठ जी ने आज्ञा दी, गुरु जी ने कह दिया, राजा दशरथ एक शब्द नहीं बोले, गुरु ने कह दिया बस, उससे आगे कुछ नहीं, गुरु आज्ञा से बड़ा और कुछ नहीं। गुरु ने कह दिया कि भेज दो राम और लक्ष्मण को। दशरथ जी तुरंत बिना लेट किए हुए, बिना देर किए हुए राम और लक्ष्मण को दे। बहुत सुंदर सिद्धांत स्थापित हुआ कि जीवन में प्राण से भी प्रिय वस्तु हो, प्राण से भी क्यों ना प्रिय हो, परंतु यदि गुरु कह दे, शिष्य को एक शब्द भी बोलना नहीं चाहिए। देखिए वशिष्ठ जी की मर्यादा है, रामायण जो है मर्यादाओं से भरा हुआ है, राम की मर्यादा, सीता की मर्यादा, और अभी एक ऋषि की मर्यादा, एक संत की मर्यादा। जैसे ही वशिष्ठ जी ने आज्ञा दे दी, गुरु जी ने कह दिया, राजा दशरथ एक शब्द नहीं बोले। बहुत सिद्धांत स्थापित, बहुत सुंदर सिद्धांत स्थापित कर दिया। कि आज के जो गुरु हैं, कुछ गुरु हैं जो अपने शिष्यों को रोकते हैं, जो तुम्हें डोनेशन देना है मुझे ही देना है, दूसरे को नहीं देना, इवन तुम्हें दूसरों की कथाओं में जाना भी नहीं है। लेकिन आज वशिष्ठ जी सिद्धांत स्थापित करते हुए कहते हैं कि जो चीज हमसे संभव ना हो, जो उस गुरु के पास ना हो, उस विद्या को लेने के लिए, उस ज्ञान को लेने के लिए, उस चीज को लेने के लिए, उस गुरु को अपने शिष्य को किसी और गुरु के पास भेज देना चाहिए, इसमें कोई संकोच नहीं करना चाहिए। राजा ने अपने पुत्रों को विश्वामित्र के चरणों में सौंप दिया। भगवान श्री रामचंद्र, लक्ष्मण जी प्रसन्न हुए, पिताजी को प्रणाम करके माँ का आशीर्वाद लेने गए। माँ को कहा, माँ हम जा रहे हैं विश्वामित्र जी के साथ। परंतु कौशल्या को दुखी नहीं हुआ, कोई भी दुख नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि उन्हें पहले ही कोई संत कह के गए थे कि जब आपके पुत्र बड़े हो जाएंगे और एक ब्राह्मण लेने आएगा, उसे लेकर जाएगा, आपके पुत्र जाएंगे अकेले लेकिन आएंगे विवाह करके। तो इसलिए
कौशल्या को दुख नहीं हुआ। विश्वामित्र जी राम और लक्ष्मण को लेकर जा रहे हैं, रास्ता में ताड़का नामक राक्षसी मिली। विश्वामित्र ने कहा, राम लक्ष्मण ये ताड़का है, तो इसे बंद कर दीजिए। राम लक्ष्मण ये ताड़का है, इसका वध करो। तुरंत भगवान ने अपना धनुष उठाया और अपने वाण से तुरंत ताड़का का वध कर दिया। भगवान श्री रामचंद्र ने पृथ्वी का भार दूर करने के क्रम में सबसे पहले ओपनिंग ताड़का नामक राक्षसी से की, और वहां कृष्ण लीला में भी भगवान ने गोकुल में सबसे पहले किसको मारा? पूतना को मारा। भगवान हमेशा ओपनिंग एक स्त्री से कर रहे हैं, क्यों? भगवान ने सोचा कि यशरों को पैदा करने वाली स्त्री है, राक्षसी है, उनकी जननी को ही मार दूं तो राक्षसों का जो पैदा जो जन्म हो रहा है, जो बढ़ रहे हैं, वो रुक जाएगा। इसीलिए भगवान ने सबसे पहले की स्त्री को मारा। तत्पश्चात भगवान श्री रामचंद्र लक्ष्मण विश्वामित्र पहुंच गए। दूसरे दिन सुबह जग गए, सब लोग जगे हैं, और जगते ही भगवान ने विश्वामित्र जी से कहा, महाराज आप यज्ञ प्रारंभ करो और निश्चित होकर यज्ञ करो, यदि कोई असुर आएंगे तो हम उनका वध कर देंगे और आपकी यज्ञ की रक्षा करेंगे। विश्वामित्र आदि ऋषि मुनियों ने यज्ञ प्रारंभ किया। उस समय उस यज्ञ में विघ्न देने के लिए मारीच नाम का असुर आया। भगवान ने बिना फर का बाण, बिना धनुष पर चढ़ाए हुए हाथ में लिया और ऐसे करके मार दिया। वो मारी 400 योजन जाके दूर गिरा तो गिरा, एहसास हो गया मारीच ने, सोचा आज के बाद ऐसी भूल कभी नहीं करूँगा, क्योंकि बिना फर वाला बाण मारा है, वो भी बिना धनुष पर चढ़ा हुए। यदि फर वाला बाण मारता और धनुष पर चढ़ाकर मारता तो पता नहीं अंतरिक्ष को भेद कर मैं कहाँ चला जाता। ऐसी गलती फिर नहीं। भगवान ने सोचा कि ये मारीच आगे की लीला में सहायता करेगा, इसलिए नहीं मारा। फिर सुबाहु आया, सुबाहु नाम के असुर को पावक्षर नामक शस्त्र से वध किया। अनेक असुर गण आए, भगवान ने अपनी माया से अनेक असुरों का वध किया। अच्छा तो कथा बहुत लंबी है, ये अनेक असुर आए तो भगवान श्री राम के अद्भुत रूप को देख कर खड़े हो गए, आह कितना सुंदर रूप है। जितने भी असुर आए उनके जो लीडर थे उन्होंने कहा, रुक जाओ, इस लड़के को मत मारो। तब सबने पूछा, हम लोग मारने के लिए नहीं आए? बोले, नहीं, इतना सुंदर बालक है यार, इतना सुंदर दिख रहा है, इसको मारो मत, बहुत सुंदर दिखता है ये, इसको पकड़ के हम एक काम करते हैं, लंका ले चलते हैं और डेली वहाँ देखेंगे, इसको रोजाना देखेंगे और आनंद प्राप्त करेंगे, कितना सुंदर दिखता है। ये है भगवान की सुंदरता। असुर गण भी भगवान को देखकर अपनी असुरत्व भूल जाते हैं। यहाँ जो काम से आए थे, यज्ञ में विघ्न डालने के लिए आए थे, लेकिन भगवान को देखकर खो गए हैं कि कितना सुंदर दिख रहा है भाई, इसे मैं मार दूँ। भगवान ने सबको मोहित किया, वध किया और यज्ञ की रक्षा हो गई। और उसी समय दूसरी यज्ञ विश्वामित्र जी के पास संदेश आया कि जनकपुर में एक यज्ञ होने वाला है, धनुष यज्ञ। दूसरे दिन विश्वामित्र ने कहा कि राम आपने मेरे यज्ञ की रक्षा कर तो दी, अब जनकपुर वहाँ पर भी एक यज्ञ हो रहा है, मेरे साथ राजा जनक के यज्ञ को पूर्ण करने के लिए चलो। धनुष यज्ञ सुनी रघुकुल नाथा, हर्षि चले मुनिवर के साथ। धनुष यज्ञ के बारे में जब भगवान ने सुना तो हर्षि चले मुनिवर के साथ, हर्षित होकर महर्षि विश्वामित्र के साथ भगवान रामचंद्र जा रहे हैं। चल रहे हैं, जाते जाते वन के मार्ग से दोनों जा रहे हैं, जनकपुर की ओर जा रहे हैं, और वन के माध्यम से एक घोर वन है, उस घोर वन में भगवान ने एक अद्भुत दृश्य देखा। क्या? आश्रम एक दिख मग माही, खग मृग जीव जंतु तहनाही। बहुत सुंदर एक आश्रम था, परंतु देखा उस आश्रम में कोई नहीं रहता है। भगवान ने विश्वामित्र जी से पूछा कि प्रभु ये घोर वन में ये आश्रम किसने बनाया है, इतना सुंदर आश्रम है और ये इतना सुंदर आश्रम बनाकर यहाँ कोई रह क्यों नहीं रहा है? भगवान की दृष्टि उस आश्रम के प्रांगण में पड़ी हुई एक मूर्ति के ऊपर गई। भगवान ने पूछा, प्रभु ये सब क्या है, ये मूर्ति, ये आश्रम है,
कि भगवान ने विश्वामित्र से पूछा कि ये सब क्या है। तो विश्वामित्र जी कहते हैं, गौतम नार श्राप बस उपल देह धरि धीर, शरण कमल रज चाहती कृपा करो रघुवीर। हे राघव, हे राम, गौतम नारी श्राप बस, गौतम ऋषि की पत्नी पाप के कारण नहीं श्राप के कारण यहाँ पर पत्थर बनकर पड़ी है। एक दिन ये गौतम ऋषि का आश्रम हुआ करता था और यहाँ पर गौतम ऋषि और उनकी पत्नी अहिल्या रहा करती थी। अहिल्या का कोई दोष नहीं था, दोष तो देवराज इंद्र का था। एक समय की बात, इंद्र की दृष्टि बिगड़ी और अहिल्या के प्रति मन में अवैध विचार आए। गौतम ऋषि रोज सुबह ब्रह्म मुहूर्त में जग जाते थे, स्नान करने के लिए जाते थे। पहले तो अलार्म क्लॉक होता नहीं था, मुर्गा बोलता था। तो जब ये मुर्गे बोलते थे तो लोग सोचते थे सवेरा हो गया, चलो स्नान करके आते हैं। लेकिन जब से लोगों ने मुर्गे को काटना शुरू कर दिया, तब से मुर्गे ने बोलना बंद कर दिया। अब मुर्गा नहीं बोलता। तो एक दिन की बात, इस प्रकार से देवराज के मन में गलत भावना आई। और एक दिन रात को 2 बजे इंद्र मुर्गे का रूप लेकर आया और मुर्गे की आवाज करने लगा। गौतम ऋषि को लगा कि ब्रह्म मुहूर्त हो चुका है, वह घर से बाहर निकल गए, नदी में स्नान करने चले गए। और इंद्र गौतम ऋषि का रूप लेकर अहिल्या के घर पर आए और अहिल्या का संग किया। इधर गौतम ऋषि जब नदी पहुंचा तो देखे कि ये अभी तो ब्रह्म मुहूर्त नहीं हुआ। वापिस आए घर में तो देखे कि घर से मेरा ही स्वरूप लेकर कोई निकल रहा है। गौतम ऋषि दौड़ कर गए, अपनी पत्नी से पूछा, सच सच बताओ क्या हुआ है यहाँ पे। अहिल्या तो बेचारी बोल नहीं पाई, बार बार गौतम ऋषि पूछते रहे, बताओ क्या हुआ है, क्या हुआ है। पत्थर की तरह अहिल्या सील होकर खड़ी रह गई। तब गौतम ऋषि को क्रोध आया और कह दिया कि तुम पत्थर की तरह खड़ी हो, कुछ नहीं बोल रही हो, जाओ मैं तुम्हें श्राप देता हूं कि तुम पत्थर हो जाओ। अहिल्या पत्थर बन गई अपने पति के श्राप के कारण। परंतु हे राम, हे रघुवीर, ये गौतम ऋषि की पत्नी अहिल्या कई वर्षों से यहां पत्थर बनकर बैठी है और केवल तुम्हारे लिए। वास्तव में अहिल्या से पाप हुई थी, अहिल्या से गलती हुई थी, परंतु पाप करने के बाद अहिल्या ने अपने पाप को छिपाया नहीं, बिल्कुल मार्ग में बैठी है। चाहती तो घर में बैठ सकती थी, किचन में या फिर कहीं कोने पर जाके बैठ सकती थी जहाँ पे कोई नहीं देखे। हम क्या करते हैं, हमसे कोई पाप होता है तो हम छिपा के रखते हैं, बोलते नहीं हैं किसी को। तो अहिल्या जो है वो मार्ग पर बैठी थी। किसी ने कहा, अहिल्या मार्ग में बैठी हूँ, अनेकों लोग इस मार्ग से निकलेंगे, अनेक लोगों की तुम्हें ठोकर लगेगी। तब अहिल्या ने इतना ही कहा कि संसार के लोगों के ठोकर खाते खाते एक ना एक दिन भगवान के चरणों की ठोकर लगेगी, और जिस दिन भगवान के चरण की ठोकर लग गई उस दिन मेरा उद्धार हो जाएगा। बहुत सुंदर अहिल्या ने बताया, भूल करना ये सबका स्वभाव है, बड़े बड़े देवताओं से भी भूल। अब देखिए शास्त्र उठाकर सबसे ज्यादा भूल तो देवराज इंद्र से हुआ है। भूल हमसे होती है, पाप हमसे होती है, और हमें चाहिए कि हम उस पाप का पश्चाताप करें। यदि हम उस पाप का पश्चाताप नहीं कर लेते तो उस पाप की सजा नरक में करोड़ों करोड़ों वर्षों तक भोगनी पड़ेगी। अतः जितने भी पाप किए हैं उसका पश्चाताप करो, हृदय में पाप को मत रखो, गुरु के सामने इजहार करो, भगवान के सामने इजहार करो, गुरु को बता दो मुझसे ये गलती हो गई, मुझसे ये पाप हो गया। और इस संसार में जिन जिन लोगों ने अपनी गलती को स्वीकार किया, अपने पाप का इजहार किया, वे निश्चित वे सभी पापों से मुक्त हो गए। एक यह चीज क्रिश्चियन धर्म में मिलने देखने को मिलता है। आप जानते हैं जो चर्च होता है ना, तो वहां पे जो लोग होते हैं उनके क्रिश्चियन लोग, वो क्या करते हैं, कोना सा बना होता है या फिर एक दरवाजा सा खिड़की सा रहता है, और वहाँ पे जाके ये लोग अपने पाप का इजहार करता है कि मैंने ये किया, आई हैव डन दिस, आई हैव डन दैट, वो करते रहते हैं। प्रभु मुझसे आज ये पाप हो गई, आज से वो हो गया,
लेकिन खाली पाप का इजहार करते हैं, पाप करना बंद नहीं करते हैं। पाप जो आज किया वो फिर कल करेंगे, फिर आगे कल बोल देंगे। ये अच्छा चीज़ है कि पाप का इजहार करें, लेकिन फिर से करें ये अच्छी बात नहीं है। तो हमें पाप का इजहार करना चाहिए और फिर उस पाप को कभी नहीं करना चाहिए। कल का इतिहास, गुजरात के कच्छ में रहने वाला परम पराक्रमी अद्भुत वीर जिसका नाम था जैसल जडेजा, जिसने कच्छ को छिन्न भिन्न किया था, ऐसा एक भी पाप नहीं था जो जैसल ने नहीं किया था, सभी पाप किए थे। एक दिन की बात, वो नदी से नाव पे बैठ के कहीं जा रहा था। परम संत साध्वी तोरल उनके साथ बैठी थी। नदी में बाढ़ आया और दुर्भाग्यवश यह था कि वह जाडेजा को तैरने नहीं आता था, उस जैसल जाडेजा को तैरने नहीं आता था। बाढ़ आई, नौका डगमगाने लगी। उस बाढ़ के कारण वह मृत्यु से डरने लगा। दोनों हाथ जोड़कर वह जैसल परम साध्वी के चरण में गिर गया। एक से एक पराक्रम किए, परंतु आज मुझे तोरल मौत का डर लग रहा है, आज मुझे मृत्यु का डर लग रहा है, तोरल आप मुझे बचा लो, क्योंकि आज मैं मर जाऊंगा और पता नहीं मृत्यु के बाद क्या होगा। तब उस समय तोरल ने यही कहा, हे जाडेजा, इस नाव में इस समय बहुत वजन है और वजन को कम करना होगा, तभी यह नाव चल सकेगी। जाडेजा, इस नाव का वजन को कम करो, भक्तों नाव का अर्थ है हमारा शरीर। जब तक इस शरीर में पाप रूपी वजन रहेगा, हमारा शरीर रूपी नौका डगमगाते रहेगा। इसलिए हमें चाहिए कि पाप रूपी वजन हम अपने गुरु के पास, भगवान के पास जाकर खाली कर दें। जैसे तोरल ने कहा, अपने पाप का इजहार कर दो, हृदय में जितने भी पाप हैं सबको बाहर निकालो। इतना कहते ही वह अपनी वाणी से इजहार किया, बोले, हे तोरल, इस संसार में रहकर मैंने बहुत पाप किए। गिनाने लगा, मैंने सरोवरों को तोड़ा, मैंने वन में रहने वाले मोरों को मारा, मैंने स्त्रियों की बारात को लूटा, मैंने गाय को मारा। हे तोरल, कितना गिनाऊं, कहते हैं इस मस्तक के बालों को गिनना आसान है, लेकिन हे तोरल, मेरे पापों को गिनना आसान नहीं। अनेक पाप किए हैं मैंने सती रानी। जैसे ही अपने पाप का इजहार जैसल जडेजा करने लगा, हृदय के सारे पाप को निकालने लगा, सारे पाप गिना दिए, तुरंत वह जैसल जडेजा की नौका पार लग गई, बच गया मृत्यु से, भविष्य में होने वाली यातना से। अतः अपने पाप को छिपाओ मत, अपने पाप का इजहार करो, गुरु के सामने, भगवान के सामने जाकर बोलो। अहिल्या बैठी है आज मार्ग पर और राह देख रही है कि कब भगवान मुझे पर कृपा करेंगे। संसार के लोग मुझे ठाकर ठोकर मारे, कोई परवाह नहीं, मुझ पर कोई वार करे, दुख दे, कोई बात नहीं। पूरी कथा बताकर महर्षि विश्वामित्र जी ने कहा, राम, अहिल्या तुम्हारी राह देख रही है, तुम जाओ, अपना दिव्य चरण कमल उस नारी के मस्तक पर रखो। विश्वामित्र जी के कहने पर श्री रामचंद्र आगे बढ़े हैं। जैसे ही आगे बढ़े, जैसे ही अपना कदम धीरे धीरे करके आगे बढ़ाया, अपना चरण जब भगवान ने ऊपर किया, चरण की रज जैसे ही उस पत्थर पर स्पर्श हुई, भगवान की उस पत्थर पर चरण रज स्पर्श होते ही प्रकाश पुंज उत्पन्न हुआ और उस पत्थर से एक दिव्य नारी प्रकट हो गई। पर सत पद पावन शोक न सावन प्रगट भई तप पुंज से ही हो, पर सत पद पावन। सब लोग गाइए, देखिए जो राम कथा है ना, ये दोहा है, एक कविता के रूप में सबको गाना चाहिए, बहुत सरल सरल पंक्ति है भाई। पर सत पद पावन शोक न सावन प्रगट भई तप पुंज सही, पर सत पद पावन शोक न सावन प्रगट भई तब पुंज सही। प्रकाश पुंज उत्पन्न हुआ और सुंदर रूप धारण किए हुए अहिल्या प्रकट हुई। भगवान का चरण रज स्पर्श होते ही अहिल्या श्राप से मुक्त हो गई। ये अहिल्या के शरीर से तेज निकल रहा है। आज भी कुछ लोग अपने शरीर का तेज बढ़ाना चाहते हैं, विशेषकर माताएं है।
आजकल स्त्रियां अपने शरीर का तेज बढ़ाने के लिए घंटों भर ब्यूटी पार्लर में जाती हैं, ब्यूटी पार्लर में जाकर बैठती हैं और मेकअप करके अपने तेज को बढ़ाने के लिए। परंतु ये ब्यूटी पार्लर का तेज एक घंटा, दस घंटा, पाँच दिन, दस दिन के लिए रहता है, परंतु भगवान के चरण कमल स्पर्श हो जाए तो एक दिन नहीं, दस दिन नहीं, ये सुंदरता जन्म जन्मांतर तक रह जाता। देखत रघुनायक जन सुखदायक सनमुख होई कर जोर रही। देखत जन सुखदायक सनमुख होई कर जोर रही। अति प्रेम धीरा कुल कसरीरा, अति प्रेम धीरा कुल कसरीरा, मुख नहीं आवई वचन कही। अतिशय बड़ भागी चरणन लागी, जुगल नयन जलदार बहे। अतिशय बड़ भागी चरणन लागी, जुगल नयन जलदार बहे। अहिल्या दोनों हाथ जोड़कर भगवान के सामने खड़ी है। अहिल्या चाहती है कि भगवान की स्तुति करूं, लेकिन इतने वर्षों के बाद जब अहिल्या पत्थर से नारी बनी है, अहिल्या का उद्धार हुआ है, साक्षात भगवान को सामने देख रही है, अहिल्या बोलना तो चाहती है लेकिन वाणी गदगद हो गई, गला भर गया। हमारे वैष्णव आचार्य गौड़ी आचार्य ने मांगा है, हे प्रभु कब ऐसा दिन आएगा कोबे कि जब मैं गौरांग नाम लूंगा और मेरी वाणी गदगद हो जाएगी। गौरांग बोली ते हो भी पुलक शरीरा, कब ऐसा दिन आएगा है? कि मेरी वाणी गदगद हो जाएगी। यह प्रेम की प्रकाष्ठा। धीरज मन किन्ना प्रभु कहीं चिन्ना, रघुपति कृपा भगति पाए। धीरज मन किन्ना प्रभु कहीं चिन्ना, रघुपति कृपा भगति पाए। अल्लाह की वाणी गदगद हुई, आंखों से अश्रु की धार बहने लगी। अति निर्मल बानी अस्तुति ठानी, अति निर्मल बानी अस्तुति ठानी, ज्ञान गम्य जय रघुराय। राजीव विलोचन भव भय मोचन, पाई पाई शरण नाही। राजीव विलोचन भव भय मोचन, पाई पाई शरण आई। देवी अहिल्या दोनों हाथ जोड़कर भगवान को स्तुति करने लगी। हे राजीव लोचन, हे कमल लोचन, हे कमल के समान सुंदर कोमल और सुगंधित रंग वाले, हे राम आज मैं धन्य हूं, आपका दर्शन मिला, आपके चरण की रज मिली। और सच कहो प्रभु, ये जो कुछ भी हुआ है ना, इसके पीछे मात्र और मात्र कारण गौतम ऋषि का श्राप है। उन्होंने, उस ऋषि ने, उस साधु ने यदि मुझे श्राप नहीं दिया होता तो आज मुझे आपकी प्राप्ति नहीं होती। कई बार गुरुजन हम पर क्रोध करते हैं तो हमें अच्छा नहीं लगता। कई बार कोई गुरु किसी शिष्य को डांटते हैं तो शिष्य को अच्छा नहीं लगता। परंतु याद रहे, यह शास्त्र का अकाट्य सिद्धांत, जब कोई वरिष्ठ, जब कोई गुरुजन अपने आश्रित पर क्रोध करते हैं तो वह क्रोध नहीं, वह उनका अनुग्रह, वह उनका वरदान होते हैं। मुनि शाप जो दीना अति बल की ना, मुनि शाप जो दीना अति बल की ना, परमानुग्रह मैं माना। देखूं बरि लोचन अरि भव मोचन, यही लाभ शंकर जाना। देखूं बरि लोचन अरि भव मोचन, यही लाभ शंकर जाना। अहिल्या कहती है,
मेरे पति ने जो श्राप दिया बहुत अच्छा किया, गौतम ऋषि ने जो श्राप दिया मुझ पर क्रोध किया बहुत अच्छा किया, क्योंकि यदि उन्होंने श्राप नहीं दिया होता तो लाखों लाख वर्षों तक ध्यान करने पर भी, हजारों यज्ञों करने के उपरांत, होम हवन करने के उपरांत, तपस्या करने के उपरांत भी आपकी प्राप्ति मुझे नहीं होती। धन्य उस ऋषि का श्राप जिसके एक श्राप से आज मुझे आपका दर्शन हो गया। भगवान ने कहा, अहल्या मैं तुम पर प्रसन्न हूं, जो चाहिए वो मांग लो। अहल्या बहुत सुंदर कहा, प्रभु प्रभु मैं तो नहीं जानती कि मुझे क्या मांगना चाहिए, और मैं तो जन्म से नारी हूँ, जन्म से ही अपावन हूँ, मैं तो मूर्ख हूँ, मैं क्या जानूँ मुझे क्या मांगना चाहिए। कितनी सुंदर बात कही है। हम होते तो मानो भगवान हमारे सामने प्रकट हो जाए, कहे मांगो मांगो जो मांगना है। प्रभु जी वहाँ पे एक बंगला चाहिए है, एक इधर मर्सिडीज, एक BMW और बैंक अकाउंट में इतना पैसा। तुरंत कौशल्या कहती है कि प्रभु मुझे तो मांगना भी नहीं आता। और ये सत्य बात है, हम लोग भगवान से कुछ मांगते हैं, भगवान की कृपा से वो मिल भी जाती है, तो क्या वो मिल जाने पर हमारी मांग कम हो जाती है, हम मांगना छोड़ देते हैं? नहीं, हमारी मांग और बढ़ जाती है। इच्छाएं पूरी होने के बाद हम बार बार और मांगते रहते हैं, मांग बढ़ती रहती है। इसका अर्थ यही हुआ कि जो हम मांग रहे हैं वह पूर्ण नहीं है। जब कोई चीज पूर्ण है तो फिर उसके आगे क्या है? लेकिन हम जो मांगते हैं पूर्ण नहीं, वो अपूर्ण है। मांगना तो उसे कहते हैं कि एक बार मांग लेने के बाद फिर जीवन में कभी मांगने की जरूरत ना पड़े। हम तो मांगना भी ना जानते हैं। प्रभु मुझे तो मांगना भी नहीं आता, लेकिन यदि आपको देना ही है। पद कमल परागा रस अनुरागा, पद कमल परागा रस अनुरागा, मम मन मधुप करे पाना, जे पद सुर सरिता परम पुनीता, प्रगट भई सब शीश धरी, जे पद सुर सरिता परम पुनीता, प्रगट भई सब शीश धरी। यदि आपको देना ही है तो आप वरदान दीजिए, आप कृपा कीजिए कि मेरा मन रूपी भोरा आपके चरण रूपी कमल की पराग रज में आसक्त रहे। जैसे भोरा कहीं दूर से आता है और उस कमल के ऊपर आता है, बैठता है और कमल की पराग में आसक्त रहता है। संध्या का समय होने वाला है, भोरा जानता है कि कमल बंद होने वाला है, भोरा जानता है कि मैं फंस जाऊंगा, मैं मर जाऊंगा, भोरा प्राण त्याग देता है, लेकिन उस कमल की पराग को नहीं तोड़ छोड़ता। ठीक उसी प्रकार प्रभु आपके चरण कमल रूपी में जो पराग लगी है, आपके चरणों में जो रज लगी है, मेरा मन रूपी भोरा आपके चरण रूपी पराग रज में आसक्त रहे, आपका चरण में छोड़कर कहीं नहीं जाए, ऐसा आशीर्वाद दीजिए। हरे राम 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 सीता राम राम राम, हरे राम राम राम, हरे राम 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 सीता राम राम राम, हरे राम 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 सीता राम राम राम। हरे राम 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 सीता राम राम राम, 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 हरे राम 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 सीता राम राम राम।
आहार दे अहल्या, भगवान को स्तुति कर दी अहल्या, भगवान ने आशीर्वाद दिया अहल्या तुम्हारा उद्धार होगा। आशीर्वाद देकर भगवान ने अहल्या को जिस लोक में, जिस वैकुंठ में उनके पति गौतम ऋषि रहते थे, नित्य धाम में, नित्य जगत में, भगवत सेवा में भगवान ने उनको भेज दिया। श्री रामचंद्र भगवान की। तो इस प्रकार भगवान ने अहल्या का उद्धार किया। अब धनुष यज्ञ पूरा करने के लिए जा रहे हैं। कहते हैं, यश प्रभु दीन बंधु हरि कारण रहित दया। भगवान के गुण की ओर दृष्टि करके देखो, जो आकारण करुणा वर्णालय है, जो हेतु की कृपा करने वाले हैं, अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। इस संसार में राम से बड़ा दयालु ईश्वर आपको और कहां मिलेगा कि जिनकी हम शरण ग्रहण कर सके। रामायणकार अपने मन को समझाते हुए कहते हैं, हे मन, सभी प्रकार की कपट और जंजाल को छोड़कर उस दीन दयाल भगवान राम के चरणों में लग जा, उनकी भक्ति करने में लग जा। तो इस प्रकार से लीला करते हुए विश्वामित्र जी ने भगवान को पतित पावन की उपाधि दे दी। विश्वामित्र राम और लक्ष्मण को लेकर अहल्या को उद्धार कराने के बाद चले हैं। वन के मार्ग से होते हुए गंगा के तट पर चलते हुए जा रहे हैं। वशिष्ठ जी क्षमा कीजिएगा, विश्वामित्र जी ने गंगा की महिमा बताई, किस प्रकार भागीरथी जी गंगा इस पृथ्वी पर आई, किस प्रकार गंगा का जल परम पवित्र है, माँ गंगा की महिमा प्रस्तुत की। और अब महर्षि विश्वामित्र राम को और लक्ष्मण को लेकर जनकपुर पहुंच गए। जनकपुर का परिचय एक पद में रामायणकार देते, जनकपुर कैसा? जनकपुर जैसा इसकी कोई और उपमा हो ही नहीं सकती, क्योंकि एक अद्भुत राज्य है, एक अद्भुत राज्य। कहते हैं, पूर नर नारी सुभग सुचि संता, पूर पूर नर नारी सुभग सुचि संता, पूर नर नारी सुभग सुचि संता, पूर नर पूर नर नारी सुभग सुचि संता, धर्म शील ज्ञानी गुणवंता, धर्म शील ज्ञानी गुणवंता। जनकपुर का परिचय देते हुए कहते हैं कि संसार में कोई भी ऐसा राज्य नहीं जहां पर सब लोग अच्छे रहते हैं। महाराज दशरथ का अयोध्या में सब लोग अच्छे थे, लेकिन एक मंथरा नाम मंथरा मंदमति जो पूरी थी। कोई भी ऐसा राज्य नहीं जहां सब लोग अच्छे रहते हो, या कोई भी ऐसा राज्य नहीं जहां पर सब लोग बुरे रहते हो। रावण के राज्य में सब लोग बुरे रहते थे, लेकिन एक विभीषण जी थे जो वहां भक्त थे। ऐसा कोई राज्य नहीं जहां सब लोग अच्छे रहते हो, या फिर ऐसा कोई राज्य नहीं जहां सब लोग बुरे, एक समान रहने वाले ऐसा कोई राज्य ही नहीं। लेकिन हाँ, इस धरती के गोले पर एक ऐसा राज्य है जहां सब लोग अच्छे रहते हैं, वह है जनकपुर। कहते हैं, जनकपुर में रहने वाले सब लोग धर्मशील थे। हमारे भगवान का ससुराल का वर्णन हो रहा है, यहाँ के सब लोग अच्छे, सब लोग गुणवान, सुशील थे, सुंदर थे, सारे गुणों के काम। महर्षि विश्वामित्र राम और लक्ष्मण लेकर जनकपुर पहुंचे हैं। महाराज जनक बेटी विश्वामित्र की तैयारी कर बहुत व्यस्त है, लेकिन जैसे ही जनक जी के कान में गया कि विश्वामित्र जी आए हैं, जनक जी अपने सारे कार्य को छोड़कर विश्वामित्र को मिलने के लिए गए। विश्वामित्र महामुनि आए, समाचार मिथिला
समाचार मिथिला पति पाए। जैसे ही महाराज जनक को पता चला विश्वामित्र ऋषि आए हैं, जनक जी अपने सारे कार्य को छोड़कर विश्वामित्र के पास आए। हमारे देश में इस देश की परंपरा है कि बड़े बड़े राजाओं महाराजाओं के तख्त संतों के चरणों में झुकते थे। पहले लोक मत होता था, लोगों का मत लिया जाता था, लेकिन साथ साथ संत मत होता था। आज लोकसभा है, लोक मत है, लेकिन संत सभा नहीं है, संत मत नहीं है। इसलिए आज जो समाज है, आज की सरकार अस्त व्यस्त है, यह हाल बना हुआ है। धन्य है महाराज जनक, पता चला विश्वामित्र आए, अपना सारा कार्य छोड़कर आए, प्रणाम किए, दंडवत किए, और जब खड़े हुए तो उनके साथ करोड़ों करोड़ों कामदेव को मूर्छित करने वाली सुंदर मूर्ति राम का दर्शन हुआ। जनक जी देखते रह गए एक तक। जनक जी कहते हैं, सहज विराग रूप मन मोरा, थकित होत जिमि चंद चकोरा। हे विश्वामित्र जी, मैं तो जनक हूं और लोग मुझे विदेह कहते हैं। मैं तो आत्मा के स्तर पर रहने वाला आदमी, मैं तो शरीर की बुद्धि नहीं रखता, मैं तो आत्मा की बुद्धि रखने वाला आदमी। हे मुनि विश्वामित्र, मैं सहज आत्मा में रमन करने वाला आदमी हूं। मैं जनक आज इन लड़कों पर इतना आसक्त क्यों हो रहा हूं? ये लड़के हैं कौन, कृपया करके आप बताइए। विश्वामित्र जी ने कहा, ये रघुकुल के राजा दशरथ के ज्येष्ठ पुत्र कौशल्यानंदन राम है और सुमित्रा नंदन लक्ष्मण है। राम और लक्ष्मण का परिचय कराया, जनक जी ने बहुत सुंदर एक सदन प्राप्त कराया। सुंदर सदन सुखद सब काला, तहां बाशुले दिन भुआला। एक सुंदर कमरा दिया जहां पर गर्मी में ठंड लगे और ठंड में गर्मी लगे, बिल्कुल वातानुकूलित एसी और हीटर दोनों लगा हुआ सुंदर कमरा दिया। जनक जी अपने कान में चले गए। यहाँ भगवान रामचंद्र विश्वामित्र जी कहते हैं, मुनिवर गुरुदेव, गुरुदेव, ये मेरा छोटा भाई लक्ष्मण जनकपुर की शोभा देखना चाहता है, मैं इनको जनकपुर दिखाऊं। लक्ष्मण को, ये जनकपुर पहली बार आया है ना? कहते तो लक्ष्मण पहली बार आए तो क्या राम 10 बार आए थे? पहले कभी आए थे जनकपुर? नहीं, ये भगवान का शील सीखने लायक है। रामचंद्र का शील मर्यादा देखिए, सीधे सीधे नहीं कह पा रहे हैं, ये गुरु और शिष्य की मर्यादा होती है। भगवान ने कहा, मैं इनको जनकपुर की शोभा दिखा दूं। तो विश्वामित्र ने कहा, जाओ सीधे सीधे उनको, क्योंकि विश्वास था राम पर, सीधे साधे बोले वाले कुछ गड़बड़ नहीं करेंगे। और ऐसी एक बात एक दिन मथुरा में हुई थी, जब कृष्ण बलराम आदि मथुरा में पहुंचे तो भगवान नंद बाबा से बोले, बाबा धनुष यज्ञ की तो कल है, आज हम इस मथुरा नगरी में आए हैं, मथुरा की शोभा देखने चाहते हैं, बाबा हम जाएं? नंद बाबा ने कहा, तुरंत कह दिया ना, राम को अनुमति मिल गई लेकिन कृष्ण को नहीं। बोले, बाबा जाने दो ना, तुम नहीं जा सकते। बहुत किए, बाबा जाने दो ना, जाने दो ना। बोले, एक शर्त पे जाने दूंगा, सीधे सीधे चलोगे तो। कृष्ण ने कहा, लेकिन बाबा बीच में दीवार आ जाए तो? तू नहीं सुधरने वाला है, तुझे जाना नहीं है। नहीं बाबा, जाने दो, जाने दो। बोले, ठीक है, एक शर्त पे जाने दूंगा कि दुकान से कोई वस्तु नहीं खरीदो, तब जाने दूंगा। बोले, बाबा चोरी तो कर सकते हैं ना, तू नहीं सुधरने वाला है, तुम्हें जाना ही नहीं है, किसी से झगड़ा नहीं करोगे तुम तो जाने दूंगा। बाबा हम नहीं झगड़ा करेंगे, लेकिन सामने से निमंत्रण आ गया तो बड़ी मुश्किल से अनुमति मिली कृष्ण को। विश्वामित्र जी ने कहा, राम राघव जाओ, जाई देखी आवहु नगर सुख निधान, जाओ राम जनकपुर के लोगों को की आंखों को तृप्त करके आओ, कई वर्षों से जो इस रूप को देखना चाहते हैं आज इस रूप का दर्शन उन्हें करा के आओ। संत बड़ा सुंदर कहते हैं कि भगवान को देखकर भक्तों कैसा एहसास होता है, जैसे जन्म से कोई दरिद्र है, रंक है, बेचारा दरिद्र है, रंक है, अमीरी कभी देखी ही नहीं, जन्म से दरिद्र व्यक्ति को अचानक पारस मणि मिल जाए जितना सुख होता है, जन्म से अंधे व्यक्ति को आंख मिल जाए जितना सुख होता है, उतना ही सुख उन जनकवासियों को जनकपुर की शोभा भगवान श्री रामचंद्र को देखकर हुई। भगवान जनकपुर में गए हैं, जनकपुर के लोगों ने राम का दर्शन किया,
शाम हुई वापिस आए। दूसरे दिन सुबह भगवान विष्णु की पूजा करने के लिए गुरु जी राम और लक्ष्मण जी को फूल चयन करने के लिए भेजा। राम और लक्ष्मण पुष्प पाटिका में पहुंचे हैं। अनुमति लेकर राम लक्ष्मण पुष्प वाटिका में प्रवेश किए। गत दिवस में राम जनकपुर देखने के लिए गए थे, तो उस समय सीता की एक सखी ने राम को देख लिया था, और आज इस सखी ने राम को पुष्प वाटिका में जाते हुए देखा। और दूसरी ओर सीता की माता सुनैना ने सीता को कहा, बेटी कल स्वयंवर सभा है, कल तुम्हारा विवाह है, इसलिए आज जाओ गिरिराज जी की पूजा करके आओ। देवी सीता अपनी सखियों के साथ पार्वती जी गिरिजा जी की पूजा करने के लिए जा रहे। उस समय सखी ने कहा, सीते सीते पुष्प वाटिका में मैंने एक बहुत सुंदर पुरुष को देखा है, करोड़ों करोड़ों कामदेव को लुभाने वाला। सीता आज मैं तुम्हें उनका दर्शन कराऊंगा। जैसे एक गुरु अपने शिष्य का हाथ पकड़कर ईश्वर का दर्शन कराए, वैसे वो सखी सीता का हाथ पकड़कर ईश्वर का दर्शन कराने जा रही है। सीता बार बार पूछ रही है, कहाँ है वो सखी, कहाँ है वो सखी। उस बगीचे में लक्ष्मण जी ने देखा, इनकी एंट्री हो चुकी है, प्रिया प्रीतम मिलने वाले हैं। लक्ष्मण जी से जितना हो सका उतना राम को फूलों से सजा दिया, किसी झाड़ी के पीछे बिठाया, फूलों से सजा रहे हैं, जैसे पर्दे के पीछे एक पुजारी भगवान को सजाता है। और यहाँ पर सखी सीता का हाथ पकड़कर ला रही है, बार बार सीता कहती है, कहाँ है सखी, कहाँ है वो। जैसे पुजारी मंदिर का पर्दा हटाता है, वैसे ही उस सखी ने उस झाड़ी को हटाया और राम और सीता बिल्कुल आमने सामने हो गए और बोल पड़े, लिखा लिखी की बात नहीं, देखा देखी की बात, दुल्हा दुल्हन मिल गए, दुल्हा दुल्हन मिल गए, फीकी पड़ी बरा। वैकुंठ के बिछड़े हुए लक्ष्मी नारायण प्रिया प्रीतम कई वर्षों के बाद आज पुष्प वाटिका में मिला है। दोनों एक दूसरे को देखते रहे। मुझे आपको इस प्रसंग में जो बताना है, इस प्रसंग के माध्यम से जो सिद्धांत मुझे आपको बताना है, सीता मानो भक्त है और सखी उनकी गुरु है। उस सखी ने सीता को राम से इसलिए मिलाया, इस प्रकार से मिला पाई, क्योंकि उसने राम को पहले से देख के रखा था और उसने सीता को राम से मिलाया। जैसे गुरु का काम होता है संसार के भूले भटके जीव को भगवान से मिलाए, उस सखी ने पहले से राम को देखा था, इसलिए वो सीता को राम से मिला पाई। वही गुरु इस संसार के जीव को भगवान से मिला सकता है जो स्वयं भगवान से मिला हुआ है, जो पहले भगवान से जुड़ा हुआ है। और दूसरी बात, सखी सीता का हाथ पकड़कर लाई और राम और सीता जब आमने सामने हो गए, प्रिया प्रीतम जब आमने सामने हो गए, तो सखी वहां से बाजू हो गई, हट गई। बस गुरु का काम इतना है कि भूले भटके लोगों को भगवान से जोड़ दे, जुड़ गया तो गुरु साइड हो जाए। लेकिन आज के कुछ पाखंडी गुरु, भगवान की बात तो दूर रही, भगवान से मिलाने की बात तो दूर रही, खुद भगवान बन के बैठे हुए, मैं ही भगवान हूं, यम शिव मैं ही शिव। तो प्रिया प्रीतम मिले हैं, राम और सीता एक दूसरे को देख रहे हैं, वहां मंदिर जाने के लिए देर हो रही है। सखियों ने सीता का हाथ पकड़कर वहां से जबरदस्ती उनको लेकर चले गए। यहां भगवान रामचंद्र लखन से कहते हैं, लखन आज तक मेरा मन किसी स्त्री के ऊपर नहीं गया, लखन मेरे मुझे रघुपुर के ऊपर विश्वास है, मुझे मेरे मन के ऊपर विश्वास है कि मेरा मन किसी पराई स्त्री के ऊपर जा ही नहीं सकता, और यदि मेरा मन आज सीता के ऊपर जा रहा है तो निश्चित ये सीता कल स्वयंवर में तुम्हारी भाभी बनने वाली है, रजू नहीं तो ये मन जा ही नहीं सकता है, मुझे विश्वास है मेरे मन। रघुवंशन कर सहज स्वभाव, मन कुपंत पगधर ही न खाऊ। रघुवंशियों को अपना सहज ही मन है, अपना मन किसी कुपथ पर जा ही नहीं सकता, मुझे विश्वास है। राम और लक्ष्मण
लक्ष्मण वापस अपने स्थान में पहुंचे और यहाँ पर सीता अपने सखियों को साथ में लेकर देवी पार्वती के मंदिर में गई है। देवी सीता अपनी झोली फैलाकर पार्वती से प्रार्थना कर रही है। देखिए यहाँ पे एक बहुत सुंदर सिद्धांत स्थापित हुआ कि देवी सीता पार्वती के शरण में गई। हम भागवत में सुनते हैं गोपियां कात्यायनी देवी के शरण में गई। देवी देवताओं का सदैव आदर करें। हम तो गोपीर भरतार पद कमलदास दास अनुदास, गोपियां हमारे लिए आदर्श हैं। गोपियों ने कात्यायनी देवी की पूजा की, उद्देश्य क्या था? देवताओं को प्रणाम करें, उनका आदर करें, उनसे मांगे कि हमें राम से कृष्ण से संबंध जुड़ जाए, राम से प्रेम हो जाए, कृष्ण से प्रेम हो जाए। अपनी झोली फैलाकर दोनों हाथ जोड़कर देवी सीता पार्वती से कहती है, जय जय गिरिवर राज किशोरी, जय जय राज किशोरी, जय महेश मुख चंद चकोरी, जय महेश मुख, जय जय गिरिवर राज किशोरी। जय महेश मुख चंद चकोरी, जय गजबदन षडानन माता, जय गजबदन षडानन माता, जगत जननी दामिनी दुति गाता, जय जय गिरिवर राज किशोरी। हे गिरिराज किशोरी, हे गिरिजा, हे पार्वती, हे गजानन गणपति महाराज की माता, आज मैं आपकी शरण में आया हूँ। बस आपसे यही प्रार्थना करती हूँ कि अभी पुष्प वाटिका में मैंने जिनको देख कर आई, कल सुंबर में विराम मेरे पति बन जाए। गणेश जी को कहते हैं कि हे गणपति गजानन महाराज, मैं आज तक आपकी पूजा करती रही, क्यों जानते हैं? आज के लिए हे गणेश जी, आज तक मैंने आपकी पूजा की, आज दिन के लिए कि आज राम मेरे पति बन जाए, बस राम मेरे पति बन जाए। देवी सीता पार्वती को मना रही है, राम मेरे पति बन जाए। यदि हम भी कृष्ण की भक्ति करते हैं, राम की भक्ति करते हैं, तो निश्चित हमें देवी देवताओं का आदर करना चाहिए। कई बार हमारी बुद्धि बड़ी सीमित हो जाती है और हम देवी देवताओं का अनादर करते हैं, कभी बड़ा अपराध हो जाता है उसे। देवी सीता ने कभी अनादर नहीं किया देवी देवताओं का, गोपियों ने कभी अनादर नहीं किया देवी देवताओं का। तो क्या हम गोपियों से और देवी सीता से ज्यादा बड़ा भक्त है? हमें हमेशा देवी देवताओं का आदर करना चाहिए। देवी सीता पार्वती से कहते हैं कि मेरी इच्छा पूर्ण कीजिए। और आश्चर्य की बात, जब इस प्रकार से प्रार्थना करने लगी तो इनकी प्रार्थना सुनकर देवी पार्वती बोलने लगी, पार्वती की मूर्ति बोलने लगी। हमें तो विश्वास ही नहीं कि पार्वती की मूर्ति कैसे बोल सकती है, क्योंकि हमसे तो हमारे पड़ोसी वाले नहीं बोलते भाई, मुंह चिढ़ा के बैठे हैं, तो देवी पार्वती की मूर्ति कैसे बोलेगी? लेकिन यहाँ पर मूर्ति क्या, मनु जाहि रचयो मिलिह सो बर सहज सुंदर सांवरो, मनु जाहु रचयो मिलिह सो बर सहज सुंदर सांवरो, करो नानिदान सो जानो सिर सने हो जानत रावरो, करो नानिदान सो जानो सिर सने हो जानत रावरो, यही बात गोरी शीष सुन सिय सहित ही हर सियली। मूर्ति बोल बोली कि सीता तुम्हारे मन में जो पुरुष है निश्चित कल तुम्हारे पति बन जाए। पार्वती को अनुकूल जानकर देवी सीता प्रसन्न हुई, वामंग फड़कने लगा। वह दिन भी था दूसरे दिन सुबह, जिस दिन स्वयं पर सभा लग चुकी है, वह
दिन सुबह जग कर मुनि विश्वामित्र राम और लक्ष्मण को अपने आश्रम से लेकर जा रहे हैं। कहते राम और लक्ष्मण चलो मेरे साथ, देखते हैं विधाता किसके भाग्य में देवी सीता को प्रदान करती है। लक्ष्मण जी बोल पड़े, गुरुदेव सीता उसको प्राप्त होगी जिसके ऊपर आपकी कृपा होगी, उन्हीं के भाग्य में सीता होगी। तो महर्षि विश्वामित्र राम और लक्ष्मण को लेकर निकल पड़े हैं। जनकपुर में सभा लग चुकी है। राजा जनक उच्च मंच पर विराजमान है। देश देश के भूपति नाना, देश विदेश के सब लोग राजा लोग आए हैं। सब देवता राक्षस भी, देव धनुज धनी मनुज शरीरा, विपल वीर आए रंधीरा। देवता और दानव भी मनुष्य का रूप लेकर उस सभा में विराजमान है और सब लोग अपने अपने स्थान पर बैठे हैं। और उस समय महर्षि विश्वामित्र राम और लक्ष्मण को लेकर उस सभा में आए। रामायण कार ने ऐलान किया, राज समाज विराजत रूरे, उड़गन महु जन जुग विदो पूरे। राम सिया राम सिया राम जय जय राम। समाज विराजत रूरे, उड़गन महु जन जुग विदु पूरे। राम सिया राम जय जय राम। राम सिया राम जय जय राम। जिनकी रही भावना जय प्रभु मूरत दिन देखी तेजी। राम सिया राम जय जय राम। राम सिया राम जय जय राम। महर्षि विश्वामित्र राम और लक्ष्मण को लेकर उस सभा में आए। कहते उस सभा में हजारों लाखों लोग बैठे थे, लेकिन भगवान के प्रति जिसकी जैसी मति थी लोगों ने भगवान उस रूप में देखा। कहते हैं राजा जनक की सभा में जो लोग से जिस भाव से भगवान भजते थे उस भाव से लोगों ने भगवान का दर्शन किया। आज उस सभा में भगवान की मूर्ति दिखाई दे रहे हैं। कहते महान राजाओं ने भगवान राम को स्वयं वीर शरीर धारण करके आया हुआ हो इस रूप में देखा। कुटिल राजाओं ने भगवान को स्वयं भयानक मूर्ति के रूप में देखा। राक्षसों ने भगवान को साक्षात काल के रूप में देखा। नगरवासियों ने भगवान राम को मनुष्यों में नरवर मनुष्य में श्रेष्ठ के रूप में देखा। स्त्रियों ने भगवान को साक्षात माधुर्य रस के रूप में देखा। विद्वानों ने भगवान को विराट रूप में देखा। जनक जी के संबंधियों ने, कुटुंबियों जनों ने राम को अपने रिलेटिव सगी संबंधियों के रूप में देखा। जनक और उनकी रानियों ने राम को अपने बच्चों के रूप में देखा। योगियों ने राम को परम तत्व के रूप में देखा। और उस सभा के हरि भक्तों ने राम को अपने इष्ट देव के रूप में देखा। इस सभा में सब ने अपने अपने जिस भाव से भगवान को भजते थे उस रूप में देखा। तो किसी ने पूछा कि रामायणकार से पूछा कि सीता ने किस रूप में भगवान को देखा। रामायणकार की कलम बोले, सीता ने जिस रूप में भगवान को देखा या तो सीता जानती है या राम जानती है, हम नहीं जानते। महर्षि विश्वामित्र को देखकर जनक जी अपने आसन से नीचे उतरे। राम और लक्ष्मण विश्वामित्र को लेकर उच्च आसन पर विराजमान कराया। जब राम और लक्ष्मण को उच्च आसन पर बिठाया उसी समय राजाओं में ईर्ष्या शुरू हो गई। बोले, ये दूध पीते बच्चे ऊपर बैठाया और हम सबको नीचे बिठाया, हाँ हम क्या इनसे कम है? तब किसी राजा ने कहा, छोड़ो ना यार, जिस काम के लिए आए उस पर कॉन्सेंट्रेट करो। बंदी महागद गण आए, वृदावई गाने लगे कि राजा जनक जिनकी इस कन्या इस जगत में इनका कोई जोड़ा नहीं, जिसकी सुंदरता की कोई बराबरी नहीं कर सकता, वह सीता उस राजा के गले में वरमाला डालेगी जो अभी दूसरे पर
सीता की सुंदरता का जोई, जिसकी सुंदरता का कोई वर्णन नहीं कर सकता। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। बंदी महागंधागन आए, वृंदावली गाने लगे। राजा जनक जी, जिनकी एक कन्या, इस जगत में इनका कोई जोड़ा नहीं। वह सीता उस राजा के गले में वरमाला डालेगी, जो यह शिव धनुष को उठाएगा और इस पर प्रत्यांचा चढ़ाएगा। बंदी का ऐलान करके गए, हे राजा महाराजाओं, ये शिव धनुष राहु की तरह है और आप लोग भी कम नहीं हो। ये शिव धनुष राहु की तरह है और आप लोग सब लोग भी ताराओं की तरह चमचक कर रहे हो। इतना सुनते ही समस्त राजा महाराजा अपने मूंछ को ताव देने लगे, अपनी भुजाओं को चढ़ाने लगे। नृप भुज बल विदु शिव धनु राहु, गरौ कठोर विदित सब काहु। नृप भुज बल विदु शिव धनु राहु, गरौ कठोर विदित सब काहु। जनक जी के बंदीगण महागण ऐलान करने लगे, हे राजाओं, ये धनुष राहु के समान है, आप लोग ताराओं के समान है। ये सब लोग अपनी मूंछों के पर ताव देने लगे। जनक जी की दूतों की बात ये राजागण समझ नहीं पाए। वे कहना चाहते थे, हे राजा, हे राजाओं, ताराओं की अपनी चमक नहीं होती, अपनी तेज नहीं होती। ये ताराएं चमकती है सूर्य की तेज से, वैसे ही राजा महाराजाओं, आप लोग यहाँ जो चमक रहे हो, ये आपका तेज नहीं, आपके बीच में सूर्यवंशी रघुकुल विशन राम बैठे हैं, इसलिए आप चमक रहे हो। नृप भुज बल विदु शिव धनु राहु, गरौ कठोर विदित सब काहु। नृप भुज बल विदु शिव धनु राहु, गरौ कठोर विदित सब काहु। जनक जी के मंत्री खड़े हुए, कहा प्रतियोगिता प्रारंभ किया जाए। रामायण कर कहते हैं, जिनके कुछ विचार मन माही, चाप समीप महीप न जाए। जो सुशील राजा थे, जो सज्जन राजा थे, उन्होंने मन में सोचा कि सीता धरती की पुत्री है और हम लोग महीपाल हैं, और अपने बेटी से विवाह करने का विचार तो मन में गलती से भी नहीं आना चाहिए, और हम लोग यहाँ पे आ गए हैं। जो अच्छे राजा थे वे उस स्थान को छोड़कर चले गए, सीता से विवाह करना हमारे कार्य नहीं। लेकिन जो कुटिल राजा थे वो वहाँ बैठे रहे। प्रतियोगिता प्रारंभ हुई। राजा मन ही मन गजानन गणपति महाराज से प्रार्थना करने लगे, घूस देने लगे, प्रार्थना नहीं घूस देने लगे कि हे गणपति गजानन महाराज, मेरा चांस पहले आना चाहिए। हे गजानन गणपति महाराज, मेरा चांस पहले आ गया और मेरे से धनुष उठ गया तो 5 किलो लड्डू चढ़ाऊंगा। कुछ देर के बाद अपना भी कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता था, कहता था, गणपति गजानन महाराज मेरे से नहीं टूटेगा, कोई बात नहीं। गजानन गणपति महाराज मेरे से नहीं टूटे, कोई बात नहीं। मेरे बाजू वालों से नहीं टूटना चाहिए, मेरे पड़ोसियों से नहीं टूटना चाहिए, 10 किलो लड्डू चढ़ाऊंगा। इतनी तो ईर्ष्या भरी हुई थी इन राजाओं के मन में। प्रतियोगिता प्रारंभ हुई। एक राजा अपने मूंछ पर ताव देकर जंगा को ठोंक कर खड़ा हुआ। सभासदों को लगा बस अब तो ये उठा ही लेगा, ये उठाया। लेकिन जैसे ही धनुष के पास गया, एक हाथ से उठाने का प्रयास किया, धनुष नहीं उठा, दोनों हाथ से नहीं उठा। दूसरा राजा, तीसरा राजा, ये राजागण जैसे ही धनुष को उठाते थे, मानो धनुष उन राजाओं की शक्ति को हर लेता था। तमक धर ही धनु मूड नृप, उठे ही न चले ही लजाए, मन हो पाई भाट बाहुबल अधिक अधिक गुराए। रामायणकार कहते हैं, धनुष को उठाने के जितना प्रयास किया जा रहा था, धनुष उतना उतना भारी होता जा रहा था। सभासद के सारे राजाओं ने धनुष को उठाने का प्रयास किया, लेकिन किसी से नहीं उठा। जब एक राजा से धनुष नहीं उठा तो पार्टनरशिप में बिजनेस शुरू किया, दो दो राजा मिलकर समझौता करके धनुष उठाने लगे। बोले एक बार उठा लेते हैं, फिर देख लेंगे सीता किसके पक्ष में रहेगी, एक बार यहां से उठा ले। बस दो दो राजाओं ने मिलकर धनुष को उठाने का प्रयास, धनुष नहीं उठा। तीन तीन राजाओं ने प्रयास किया, चार चार राजाओं ने प्रयास किया, धनुष नहीं उठा। रामायणकार ने ऐलान किया, शिव धनुष को उठाने के लिए एक नहीं, 10 नहीं, 10,000 नहीं,
10,000 राजा खड़े हो गए। भूप सहस दस एक ही बारा, लगे उठावन डर ही न तारा। भूप सहस दस एक ही बारा, लगे उठावन डर ही न तारा। सिंगल उसको उठाने के लिए एक नहीं, 10,000 राजा खड़े हुए। उस 10,000 राजाओं ने मिलकर उस शिव धनुष को वैसे ही नहीं उठा पाया जैसे डगई ना संभु सरासन कैसे, कामी बचन सती मन जैसे। डगई ना संभु सरासन कैसे, कामी बचन सती। जैसे एक कामी व्यक्ति के वचन का असर किसी सती नारी के मन पर नहीं होता, वैसे इन कामी राजाओं के बाहुबल की असर इस शिव धनुष के ऊपर नहीं हुई। 10,000 राजा महाराजा मिलकर उस धनुष को पकड़ लिए, उठाने का प्रयास किया। सोचिए 10,000 राजा मिलकर पकड़े हुए धनुष, कितना बड़ा वो धनुष होगा है? सारे राजा मिलकर पकड़े लेकिन हिला भी नहीं पाए, उठाने की बात तो दूर। तब जनक जी से नहीं रहा गया, आक्रोश में आकर बड़े दुखी होकर कह दिया, बस अब और उपहास ना हो अच्छा है, यदि मुझे पहले ही पता होता कि आप में से कोई शिव धनुष को नहीं उठा पाता तो ऐसी प्रतियोगिता रखकर ऐसा प्राण लेकर मैं मेरी बेटी को कुंवारी नहीं रखता। अरे आप में से कोई एक भी इस धनुष को उठा नहीं पाया, लज्जा की बात है। क्या मैं नहीं जानता हूं कि आप बड़े बड़े पराक्रमी हो, देवता और दानव भी मनुष्य का रूप लेकर आकर बैठे हो। अरे कौन सा बड़ा काम था, एक धनुष को तो ही उठाना था, लेकिन धनुष को उठाने की बात दूर रही, आप तिल भर भी उसे हिला नहीं पा रहे। तज हुआस निज निज घर गृह जाऊं, गेट लॉस्ट। जनक जी ने सबको कह दिया, गेट लॉस्ट, गेट आउट, सब लोग यहां से चले जाओ। जनक जी ने सबको कह दिया, चले जाओ, सब लोग खड़े होकर अपने अपने घर के चले जाओ। महाराज जनक ने सभी राजाओं का अपमान कर दिया लेकिन एक भी राजा हिले नहीं, सब लोग वैसे ही बैठे रहे, सट की तरह बैठे रहे। अब जनक जी ने कहा कि चले जाओ, यहाँ पर आपका कोई काम नहीं तो सबको चले जाना चाहिए। लेकिन राजाओं ने सोचा, हम लोग ये धनुष नहीं उठा पाए तो क्या ये दूध पीते बच्चे उठाएंगे, और जब ये बच्चे नहीं उठा पाएंगे तो क्या राजा जनक अपनी बेटी को कुंवारी रखेंगे। फिर शायद राजा जनक अपनी बेटी से कहे कि जाओ बेटा किसी राजा के गले में वरमाला डाल दो तो शायद उसमें हमारा नंबर लग जाए, थोड़ी सी बेइज्जती भी सहन कर लो और बैठे रहो, बड़े निठल्ले होकर बैठे रहे। लेकिन महाराज जनक से आक्रोश में आकर मुख से वचन निकल पड़े, परशुराम जी की फरसू चलने के बाद मुझे लगता है कि इस धरती के गोले पर कोई वीर नहीं बचा, वीर वेन मही में जानी, ये धरती का गोला वीरों से खाली हो जाए। अब जिस समाज में भगवान राम बैठे हो और उनका अनुज राम लक्ष्मण बैठा हो, उस सभा में कोई कह दे वीर विहीन महिमे जाने, इस सभा में कोई वीर नहीं, लक्ष्मण अनंत से इसके अवतार सन नहीं हुआ, जैसे सर्प के पूंछ के ऊपर किसी का पांव आ गया हो और सर्प फुकार मारकर खड़ा हो जाए, लक्ष्मण जी खड़ा हो गया, बस महाराज बस, अब एक शब्द भी आगे मत बोलिए। जिस सभा में रघुकुल का एक दिन का बालक भी बैठा रहता है उस सभा में ऐसा वचन बोलने का कोई हिम्मत नहीं करता, और आज आप इस सभा में रघुकुल शिरोमणि राम बैठे हैं और आप कह रहे हैं कि यहाँ कोई वीर नहीं। अरे वीरता ही देखनी है तो आपके शिव धनुष की क्या बात करूं, यदि मेरे भाई मुझे आज्ञा दे तो इस पृथ्वी को गेंद करे की तरह उठा लूं और इसे ऐसे पटकूं कि इसके टुकड़े टुकड़े हो जाए, यदि मेरे भाई मुझे आज्ञा दे तो सुमेरु पर्वत को मुरली की तरह उखाड़ लूं, और यदि ऐसा नहीं कर पाऊं तो जीवन भर हाथ में कटोरी लेकर भीख मांगू, यदि मेरे भाई मुझे आज्ञा दे तो इस धनुष को उठाकर 100 योजन तक मैं दौड़कर चला जाऊं, और अगर ऐसा ना करूं तो जीवन भर हाथ में कटोरा लेकर भीख मांगू। लक्ष्मण जी जब इस प्रकार आक्रोश में वचन बोलने लगे, इनके वचन का असर वातावरण में होने लगा, ब्रह्मांड पर होने लगा, ये ब्रह्मांड ये धरती डोलने लगी, आकाश कांपने लगे और सारा ब्रह्मांड ऊपर से नीचे होने लगे, सारा महाराजा सोचने लगे निश्चय परलय हो जाएगा। लखन बचन सको पज बोले, डगमगाने महिदे गज बोले, लखन बचन सको पज बोले,
जगमगाने महिड़ी गज गोरे। लक्ष्मण जी के वचन का असर वातावरण के ऊपर होने लगा, धरती हिलने लगी और उस समय ग्रह नक्षत्र तारे सब कुछ कांपने लगा। उस सभा में सभी राजा महाराजा कांपने लगे, सभी राजाओं के सिंहासन कांपने लगे, धरती कांपने लगा, तारा कांपने लगा, सब कुछ कांप रहा था। लेकिन दो चीज वैसी की वैसी थी, एक था धनुष, दूसरा भगवान श्री राम। सब लोग हिल रहे हैं, डोल रहे थे, तू को छोड़कर धनुष और भगवान श्री रामचंद्र। लक्ष्मण जी और लाल पीले हो गए, भगवान श्री रामचंद्र के पास गए, भैया मैं इतना क्रोधित हो गया हूं, आपको कुछ नहीं हो रहा है? भैया मैं इनके वचन को सुनकर लाल हो गया हूं, पीला हो गया हूं, आपको कुछ नहीं हो रहा है? तब भगवान बोले, लखन करना तो मैं भी बहुत कुछ चाहता हूं, लेकिन गुरु जी की आज्ञा नहीं है। कितना सौम्य स्वभाव है, तीनों लोकों के स्वामी है लेकिन एक ऋषि की आज्ञा का इंतजार कर रहे हैं। सर्वसमर्थ है प्रभु, लेकिन जब गुरु की आज्ञा नहीं हुई तब तक एक कदम भी आगे नहीं बढ़ाया। बोले, लखन गुरु जी की आज्ञा नहीं है, लेकिन भैया मैं लाल पीला हो रहा हूं, आप कुछ कीजिए। भगवान श्री रामचंद्र का लखन, जब सूर्य उदय होता है तो आकाश में पहले लालिमा आती है और फिर सूर्य प्रकट होता है। लखन लालिमा आ चुकी है, सूर्य थोड़ी ही देर में उदय होने वाला है, लेकिन लखन क्या करूं, गुरु जी की आज्ञा नहीं है। विश्वामित्र जी समझ गए कि अब वो क्षण आ गया है कि जब भगवान और भक्ति को जाए प्रिया प्रीतम मिलना है। उसी समय योग्य समय देखकर जनक जी की चिंता को दूर करने के लिए विश्वामित्र जी ने अपना वरद हस्त ऊपर किया और राम को कहते हैं, राम उठिए और जनक जी के प्रताप को मिटाइए। उठहुँ राम भंजहुँ भव चापा, मेटहुँ तात जनक परितापा। हे राम, जनक जी का हृदय दुखी है, अनेक वर्षों से जनक जी तपस्या कर रहे हैं, आज जनक जी की तपस्या का फल प्रदान करो। राम हितात खड़े हो जाओ। गुरु जी की आज्ञा सुनकर भगवान श्री रामचंद्र अपने धनुष बाण को अपने स्थान पर छोड़े हैं। गुरु जी से आज्ञा लिए, प्रार्थना किए, भगवान श्री रामचंद्र आगे बढ़ रहे हैं। भगवान श्री रामचंद्र धनुष की ओर बढ़ रहे हैं, कैसे लग रहे हैं रामायणकार लिखते हैं, उदित उदयगिरि मंच पर रघुबर बाल पतंग, उदित उदयगिरि मंच पर रघुबर बाल पतंग, बिकते संत सब हर से लोचन ब्रिंग, बिकसे संत सरोज सब हर से लोचन ब्रिंग, उदित उदयगिरि मंच पर रघुबर बाल पतंग, उदित उदयगिरि मंच पर रघुबर बाल पतंग। भगवान श्री रामचंद्र अपने स्थान पर खड़े हुए हैं, वैसे ही लगते हैं जैसे एक छोटा सा सूर्य आकाश में आ रहा है, एक छोटा सा सूर्य पर्वत के पीछे से निकल रहा हो, ऐसा भगवान का दर्शन लग रहा है। गोस्वामी जी ने बहुत सुंदर बात बताई, जैसे आकाश में सूर्य आता है और जल में रहने वाला कमल खिल जाता है, प्रसन्न हो जाता है, ठीक वैसे ही उस सभा में जितने संत बैठे थे, साधु बैठे थे, सबका हृदय कमल खिल गया। भगवान श्री रामचंद्र खड़े हुए जैसे वनराज के श्री सिंह पर्वत की कंदरा में शिकार करने जा रहा हो, वैसे भगवान रामचंद्र बड़े वीर मुद्रा में धनुष की ओर धीरे धीरे आगे बढ़ रहे। जैसे ही भगवान श्री रामचंद्र आगे बढ़े हैं, तुरंत सुनैना जी के मन में चिंता बन गई, चिंता करने लगे कि हमारे जीवन में इतना उपवास कम है कि इस बालक को धनुष उठाने के लिए भेज रहे हो, अब ये उपहास में सहन नहीं कर पाऊंगी, जब बड़े बड़े राजा महाराजा इस धनुष को उठा नहीं पाए तो ये कोमल सा बालक कैसे इस धनुष को उठा पाएगा। तब अन्य सखी ने सुनैना को कहा, रानी जी बुरा ना लागे तो एक बात कहूं। बोले, तेजवंत लघुगणी नारानी, रानी जी व्यक्ति का प्रभाव उनके उम्र से पता नहीं चलता है, जो महात्मा होते हैं ना सदैव अपने प्रभाव को छुपाते हैं और दुष्ट अपने बुरे भाव को बदलाते हैं, जो महात्मा होते हैं वो अपने अच्छे भाव को छिपाते हैं लेकिन जो दुष्ट होते हैं वो दिखाते हैं। धीरे धीरे प्रभु आगे बढ़ रहे हैं और आगे बढ़कर भगवान श्री रामचंद्र धनुष को प्रणाम करते हैं,
हे भोलेनाथ, आज मैं आपके स्पिनाक पाने को आज मैं तोड़ने जा रहा हूँ, आप मुझे क्षमा कीजिए। एक परिक्रमा करते ही सीता जी के हृदय में चिंता बढ़ी। सीता के मन में अब धीरज धारण नहीं हो रहा है। लाखों सभासद की दृष्टि धनुष पर थोड़ा सा नीचे उतर रहा हूँ। एक दृष्टांत, जैसे भारत और पाकिस्तान का मैच चल रहा हो, लास्ट ओवर बचा हुआ हो, 3 गेंद बची है, 6 रन चाहिए और स्ट्राइक पे धोनी उतरा है, सबकी नजर टीवी पे होती है, ठीक उसी प्रकार समस्त सभासदों की नजर उस धनुष के ऊपर। पहले ही कहा थोड़ा नीचे उतर रहा हूं। लाखों सभासदों की दृष्टि धनुष पर और सीता जी अपने इष्ट को, अपने पितरों को, अपनी परंपरा, समस्त देवी देवताओं को याद करते करते मना लेते कहते हैं, गाइए गणपति जग वंदना, गाइए गणपति जग वंदना, शंकर सुवन भवानी के नंदना, शंकर सुवन, शंकर सुवन भवानी के नंदना, गाइए गणपति जग वंदना, गाइए। हे गणपति जी, हे शिव जी, हे पार्वती जी, हे कात्यायनी देवी, समस्त देवताओं के चरणों में सबका नाम लेते हुए, सबको याद करते हुए प्रणाम कर रही, मांग रही है क्या? बार बार बिनती सुन मोरी, गणेश जी के चरणों में प्रार्थना कर रहे हैं, बार बार बिनती सुन मोरी, बार करहू चाप गुरु तति थोरी, करहूँ चाप गुरु तति थोरी, गाइए गणपति जग वंदना, गाइए। हे गणेश जी, मैं आपके चरणों में निवेदन करती हूँ, आप इस धनुष के वजन को कम कर दीजिए, जिससे हमारे प्रभु श्री राम इस धनुष को उठा पाए। गाइए गणपति जग वंदना, गाइए गणपति जग वंदना, शंकर सुवन भवानी के नंदना, शंकर सुवन, गाइए गणपति जग वंदना, गाइए। जैसे एक छोटा सा बालक अपने तोतली बोली से अपने माता पिता को समझाता है, ठीक उसी प्रकार जगत जननी सीता गणेश जी को मनाने लगी, देवी सीता समस्त देवी देवताओं को मनाने लगी और भगवान श्री रामचंद्र धीरे धीरे धनुष के पास पहुंचे। भगवान श्री रामचंद्र ने अपने आंख उठाकर सीता जी के सामने देखा, सीता सकुचाई है, अत्यंत विचलित हो रही है, धीरज खो बैठी है। अब सीता को और परेशान नहीं करना चाहते प्रभु, तुरंत भगवान श्री रामचंद्र धनुष की प्रथम परिक्रमा की, दूसरी परिक्रमा की, तीसरी परिक्रमा की, 3 परिक्रमा कर ली और जैसे एक गरुड़ आकाश में खड़े खड़े सर्प को देखता है, भगवान श्री रामचंद्र ने उस धनुष को देख लिया। उस धनुष को देखकर भगवान रामचंद्र अपने माता पिता, अपने गुरु वशिष्ठ जी को याद किए, प्रणाम किए। धनुष को देखकर भगवान श्री रामचंद्र ने निर्णय ले लिया कि इस धनुष को अब तोड़ दूंगा। हरे राम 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 सीता राम राम राम, हरे राम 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 सीता राम राम राम, जैसे ही भगवान ने निर्णय लिया कि अब मैं इस धनुष को तोड़ दूंगा, ये वातावरण शांत हो गया।
हजारों लोगों की दृष्टि धनुष के ऊपर, सब लोग भगवान राम की धनुष को ताक रहे हैं। लक्ष्मण जी फुल एक्साइटेड है, जोर से अपने दोनों पांव को दबा करके ऐसे करके बैठे हुए हैं। विश्वामित्र जी ने पूछा, लखन धनुष तो राम तोड़ रहा है, तू क्यों इतना उतावला हो रहा है? लक्ष्मण जी ने कहा, महाराज आपको पता नहीं ये धनुष बहुत कठोर है, हमारे प्रभु जब धनुष को उठाएंगे ये धरती डोलने लगेगी, ये पृथ्वी अपने स्थान से हिल जाएगी और सीता पृथ्वी की पुत्री है महाराज, यदि पृथ्वी को कुछ हो गया तो हमारे प्रभु की शादी अधूरी रह जाएगी, इसलिए महाराज मैं अपने पाँव से इस पृथ्वी को दबा कर बैठा हूँ कि कहीं ये पृथ्वी अपने जगह से हिल नहीं पाए। लक्ष्मण जी ने आदेश दे दिया कि हे दिक्पालो अपने अपने पृथ्वी के छोरों को पकड़ के रखो, आज पृथ्वी अपने स्थान से हिल ना जाए। हे दिग्गजो सब लोग अपने अपने स्थान पर पृथ्वी के समस्त छोरों को कसकर पकड़ के रखो। आक्रमण राम के हाथ में, संरक्षण लक्ष्मण जी के हाथ में। भगवान श्री रामचंद्र दृष्टि सीता की ओर डाल रहे हैं, सीता को बड़े व्याकुल देखकर सोचे कि अब सीता को अधिक कष्ट नहीं देना चाहिए। उसी समय भगवान श्री रामचंद्र धनुष के पास गए, अपना वरद हस्त आगे बढ़ाया। जैसे ही भगवान श्री रामचंद्र ने अपना हाथ आगे बढ़ाया, वो धनुष का एक छोर अपने आप ऊपर हो गया, तुरंत सभा में परम प्रकाश छा गया, सबकी आंखें बंद हो गई। भगवान ने धनुष को उठाया, प्रत्यंचा चढ़ाई और धनुष के टुकड़े टुकड़े हो गए, घमासान आवाज हुआ। उस कड़ाके की आवाज से यह पृथ्वी कांपने लगी। गोस्वामी जी ने ऐलान किया, ते ही चले राम माज धनु तोरा, पर भुवन दुनि घोर कठोरा, ते ही चले राम माज धनु तोरा, पर भुवन दुनि घोर कठोरा। भगवान श्री राम ने अपने बाहुबल से, अपने पराक्रम से उस धनुष को उठाया, धनुष को तोड़ा और उस टूटने की आवाज भयंकर हुई। उस आवाज से सूर्य पश्चिम की ओर जा रहा था, पूरब की ओर चला गया। नदियों ने अपनी दिशा बदल ली, ये धरती डोलने लगा। शेर बराह कच्छप तिलमिला उठे, दिक्पाल चक्कर काटने लगे, समुद्र के पानी आसमान में उछल गए, पर्वतों की कंदराओं में पर्वत उछलने लगे। विंध्याचल और हिमाचल की तलहटी में महात्मा गण ध्यान कर रहे थे, उनका ध्यान बंद हो गया। देवताओं ने अपने कानों पर हाथ रख लिए, अप्सराओं के नृत्य बंद हो गए। भयंकर शिव धनुष टूटते ही अभिमानी राजाओं की अहंकार टूटा, सीता जी का वियोग टूटा, जनक जी और सुनैना जी की शंका टूटी, नगर वासियों की चिंता टूटी, मंदोदरी की चूड़ी टूटी। जगत जननी माता सीता ने भगवान के गले में बहुत सुंदर वरमाला डाला, देवताओं ने पुष्प वृष्टि की और सभासदों ने जय जयकार की। श्री रामचंद्र भगवान की, श्री रामचंद्र भगवान की। बहुत भयंकर शिव धनुष टूटा और धनुष तोड़ने का सबसे बड़ा आनंद लक्ष्मण जी को, सब लोग प्रसन्न थे, लेकिन सबसे ज्यादा जो आनंद था वो लक्ष्मण जी, उत्साह में थे लक्ष्मण जी। जैसे ही वही धनुष टूटा, लक्ष्मण जी कूद कर अपने आसन से जनक जी के आसन पर चले, नहीं उछल कर चले गए। बोले, महाराज कह रहे थे ना इस सभा में कोई वीर नहीं है, देख लिया आपने वीर कैसे होते हैं, बड़े चिल्ला चिल्ला कर कह रहे थे वीर वीन महिमे जानी, वीर वीन महिमे जानी, देख लिया ना वीर कैसे होते हैं। टूट गया ना धनुष आपका, और कोई दूसरा धनुष पड़ा है तो मुझे दे दो, बड़ा बड़े ने थोड़ा छोटा छोटा मैं तोड़ दूंगा हैं। जनक जी ने कहा, नहीं लक्ष्मण दूसरा नहीं। सुने ना सीता का निर्देशन किया, अनेक सखियों से घिर कर देवी सीता हाथों में वरमाला भगवान श्री रामचंद्र के पास आई। देवी सीता हाथ में वरमाला लेकर आई है, भगवान श्री रामचंद्र के पास आती है, हाथ में वरमाला लेकर सीता राम वरमाला पहनाना चाहती है, लेकिन सीता से भगवान श्री रामचंद्र की जो हाइट थी, कद था, वो 1 फुट ऊंचा था और उसके ऊपर भी 1.5 फुट ऊंचा, 2.5 फुट हाथ सीता का नहीं पहुँच पाया। देवी सीता ने भगवान को इशारा किया, लेकिन ये इशारा क्या समझे, ये तो सीधे साधे कृष्ण होते तो अपने 50 बार झुक गए होते, डालो डाल जल्दी डालो खुद से डाल लिए होते हैं, लेकिन ये तो सीधे साधे। सब सखियां विश्वामित्र के पास गई, विश्वामित्र को कहा, महाराज कहो झुक जाए। विश्वामित्र ने कहा, धनुष तोड़ाने का तक का कार्य मेरा था, आगे का तुम्हारा है। जनक जी के पास गए, जनक जी ने कहा, बेटी पराई धन होती है, जब तक धनुष नहीं टूटा था सीता मेरी थी, अब सीता राम की है, मैं कुछ नहीं कर सकता। इधर विश्वामित्र जी ने पल्ला झाड़ा, उधर जनक जी ने पल्ला झाड़ा,
अभी सारी सिक्ख्या लक्ष्मण जी के पास गई। लक्ष्मण जी तो बिल्कुल गुस्सा में बैठे थे। कहा, लक्ष्मण जी आपके बाइक को कहो ना थोड़ा झुक जाए ना, ताकि हमारे सखी उसको वरमाला पहने। लक्ष्मण जी कहा, वो नहीं झुकेंगे, रघुकुल के राजकुमार हैं, वही नहीं झुकेंगे। और ऐसे भी शादी की बात करो, झुकना ही आज क्यों झुकेंगे, नहीं झुकेंगे। उन सखियों ने कहा, देखो यदि आप हमारा काम कर दोगे तो हम भी आपका काम कर देंगे। क्या मेरा काम क्या करोगे, सीता के पांच उर्मिला पड़ी है अभी बाकी है। लक्ष्मण जी ने कहा, ठीक है अभी आप इतना फोर्स करते हो तो चलो जाओ, सब लोग अपने अपने पोजीशन लेके जाओ, खड़े हो जाओ, जब मैं इशारा करूं तो डाल दो। सब लोग गए और ये तो गुरु तत्व है। लक्ष्मण बने क्या, लक्ष्मण बने गुरु तत्व, परम बुद्धिमान। लक्ष्मण जी दोनों हाथ जोड़कर भगवान श्री रामचंद्र के पास गए। वाह भैया वाह, आज तो आपने कमाल कर दिया, बड़े बड़े राजा महाराजा जो काम नहीं कर पाए वो काम आपने एक घड़ी में कर दिया। भैया आज बहुत प्रसन्न हूं और आज मुझे आपको प्रणाम करने का मन हो रहा है, प्रणाम करने का मन हो रहा है। ऐसा कहकर लक्ष्मण जी श्री रामचंद्र के चरणों में दंडवत हुए। और वैष्णव का सिद्धांत, कभी किसी का प्रणाम लेते नहीं। अतः लक्ष्मण को उठाने के लिए राम जी झुके, लक्ष्मण जी ने इशारा किया, भाभी डाल दो। श्री रामचंद्र भगवान की। गोस्वामी दास लिखते हैं, सिय जय माल राम और मेली, गावहि छवि अवलोक सहेली। सिय जय गावहि छवि अवलोक जगत जननी माता सीता ने भगवान श्री रामचंद्र के गले में वरमाला डाला। उस समय सभी उस सभा में जितने लोग बैठे थे सब लोग सीताराम की जय जयकार करने लगे। सीताराम तुम्हारी जय जय हो, सीताराम। सब लोग अपने अपने स्थान पर खड़े होकर भगवान के दिव्य नाम का जय जयकार कीजिए। सीताराम तुम्हारी जय जय हो, सब लोग झूमते हुए भगवान का जय जयकार करेंगे। सीताराम तुम्हारी जय जय हो, सीताराम सीताराम तुम्हारी जय जय हो, अवधेश तुम्हारी जय जय हो, अवधेश तुम्हारी जय जय हो। सब लोग झूमते हुए नाचते हुए, देखिए आज भगवान का वरमाला हुआ है। विवाह तो आज होगा नहीं, विवाह के लिए प्रभु जी फिर बाद में कभी बुलाएंगे तो विवाह कराएंगे। आज भगवान का वरमाला हुआ है, इसलिए इस खुशी में सब लोग नाचिए, नाचते हुए भगवान के दिव्य नाम का उच्चारण किया। सीताराम तुम्हारी जय जय हो, सीताराम तुम्हारी जय जय हो, माताएं तो इस भौतिक जगत की विवाह में खूब नाचती है, भगवान की विवाह में नहीं नाचना। जोर से झूमते हुए सीताराम तुम्हारी जय जय हो, सीताराम तुम्हारी जय जय हो। अवधेश तुम्हारी जय जय हो। सीताराम तुम्हारी जय जय हो, सीताराम तुम्हारी जय जय हो, अवधेश तुम्हारी जय जय हो, अवधेश तुम्हारी जय जय हो, अवधेश तुम्हारी।
कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा हरे रामा राम रामा हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 रामा हरे रामा राम रामा हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे राम हरे कृष्णा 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 हरे हरे
हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 रामा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम राम हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे सीता राम जय सीता राम सीता राम जय सीता राम सीता राम जय सीता राम प्रभुपद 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 श्रील प्रभुपद जय जय प्रभुपाद प्रभुपाद ओ प्रभुपाद ओ प्रभुपाद नित्य गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि प्रेम से बोलियो धर्मराज हरिनाम संकीर्तन की ग्रंथ राज श्रीमद भागवत पुराण की श्री कृष्ण चंद्र भगवान की श्री रामचंद्र भगवान की श्रील प्रभुपाद की जय जय श्री राधे जय जय श्री राधे भगवान श्री श्री राधा गिरिधारी जी श्रील प्रभुपाद तथा उपस्थित सभी भक्त जनों की प्रसन्नता के लिए हम एक लघु नाटिका गोवर्धन डाकू प्रस्तुत करने का प्रयास कर रहे हैं। कुछ समय पश्चात कुछ गांव वाले एक संत के साथ आते हैं। भगवान कृष्ण के बारे में मैं क्या बताऊं? वह बहुत ही सुंदर बालक के रूप में वृंदावन में रहते हैं। उनका रंग श्याम वर्ण है और उनके गले में चिंतामणि हीरो की माला है। हाथों में हीरो मोतियों के कंगन है। उनके सिर पर हीरो से भरा हुआ मोतियों से भरा हुआ और रूबियों से भरा हुआ मुकुट है। उसमें मोर पंख है। उनके पैरों में बहुत ही कीमती पायल है और वो वृंदावन में अपने ग्वाल बालों के साथ खेलते हैं। आज का प्रवचन मैं यही समाप्त करता हूँ, बाकी का कल। तत्पश्चात सभी गांव वाले चले जाते हैं, परंतु गोवर्धन चोर वहीं पे खड़ा रह के कुछ सोचता है। कृष्ण बालक इतने सारे गहनों के साथ वन में खेलते हैं, मुझे वहां जाना चाहिए और डकैती करनी चाहिए।
इतने आभूषण मिलेंगे तो मुझे कभी भी चोरी करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। कुछ समय सोचने के पश्चात गोवर्धन संत के पास जाता है और उसके गले पर खंजर रख के बोलता है, ए साधु, सच सच बता, जो तूने अभी बताया कि बालक कृष्ण इतने सारे आभूषण के साथ वन में खेलते हैं, क्या ये बात सच है? सच है। क्या नाम बताया तूने उस जगह का और उस बालक का? वृंदावन और कृष्णा। क्या सच में वो अलंकार से सुशोभित होता है? हाँ हाँ भाई हाँ। ठीक है तो मैं छोड़ देता हूँ। क्या नाम बताया तूने उस बालक का और कहाँ रहता है वो? वृंदावन और कृष्णा। ठीक है ठीक है। अरे होगा कोई पागल, मुझे क्या, कभी लौट कर नहीं आऊंगा, कभी नहीं आऊंगा। गोवर्धन डाकू वृंदावन की ओर निकल पड़ते हैं। पूरे रास्ते में वो बोलते रहते हैं, रटते रहते हैं, कृष्णा वृंदावन, कृष्णा वृंदावन। क्या नाम था वे उस जगह का? वृंदावन। बराबर बराबर। और वो बालक, अरे बाप रे, क्या नाम था? कृष्ण। हाँ हाँ बराबर। ये श्रीधाम वृंदावन का एक रमणीय दृश्य है, जहाँ पे भगवान कृष्ण अपने ग्वाल बालों के साथ छोटी छोटी गैयाओं को चराते हैं और उनके साथ खेलते हैं। छोटी गैया छोटे छोटे बाल, छोटो सो मेरो मदन गोपाल, छोटो सो मेरो मदन गोपाल। छोटी छोटी गैया छोटे छोटे बाल, छोटो सो मेरो मदन गोपाल, छोटो सो मेरो मदन गोपाल। छोटे छोटे बाल, छोटा सा मेरो मदन गोपाल।
कुछ समय के पश्चात गोवर्धन डाकू वृंदावन पहुंच जाता है और कृष्ण को ऊपर से नीचे तक देखता है। हे बालक, इधर आ। तुम्हारा नाम क्या है? लोग मुझे कृष्ण कहते हैं, कोई मुझे श्याम सुंदर कहता है, मेरी मैया मुझे गोपाल कहती है और राधा रानी मुझे। बस बस, ठीक है ठीक है। ये बताओ, ये जो आभूषण तुमने पहने हैं, क्या ये असली है? हाँ, पर तुम्हें क्यों बताऊं? गोवर्धन डाकू कृष्ण को आभूषण देख के चकित हो जाता है और एक एक आभूषण को ध्यान से देखता है। हाँ, यही है कृष्ण। ए बालक, क्या तुम मेरे पास आओगे? नहीं, मैं ऐसे ही किसी के पास नहीं जाता। कृष्ण, अगर तुम मेरे पास आओगे तो मैं तुम्हें कुछ दूंगा। तुम्हें खाने में क्या पसंद है? मुझे तो मक्खन भाता है, पर तुम्हें क्यों बताओ? मैं तुम्हें मक्खन दूंगा, मेरे पास आओ ना। मक्खन तो मुझे केवल गोपियों का और मैया यशोदा का ही भाता है। आ जाओ ना कृष्ण। पहले बताओ, तुम कौन हो और यहाँ क्यों आए हो? मैं डाकू हूँ, चोर हूँ। पता है, मैं भी चोर हूँ। नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता। तुम तो कितने प्यारे हो, कितने सुकोमल हो, तुम क्या किसी का चुराओगे? सोच लो, कहीं तुम्हारी चोरी ना कर लूं। ए बालक, क्या तुम मुझे अपने आभूषण दोगे? क्या, नहीं मैं नहीं दूंगा, मैया गुस्सा करेगी। दे दो ना। ठीक है, ले लो। कृष्ण को देखते देखते डाकू उसके सारे आभूषण निकाल लेता है। क्या आभूषण तो तुम पर ही अच्छे लगते हैं कृष्ण, तुम्हारे बिना यह कितने खोखले लगते हैं। आओ, मैं तुम्हें फिर से पहना देता हूँ। बस बस, अब मैं जाता हूँ, मेरी मैया मेरी राह देख रही होगी। नहीं कृष्ण, तुम मुझे छोड़कर मत जाओ। नहीं नहीं, मुझे जाना होगा। फिर वादा करो कि कल तुम फिर आओगे। ठीक है, आऊंगा। अगले दिन गोवर्धन भगवान कृष्ण को मिलने चाहते हैं। कृष्ण अब तक नहीं आया, अभी तक नहीं आया। आज उसके आते से ही मैं उसके सारे आभूषण ले लूंगा, लेकिन अगर वो नहीं आया तो? नहीं नहीं, उसने मुझसे वादा किया है, वो जरूर आएगा। कुछ समय के पश्चात कृष्ण आते हैं। कृष्ण को आता देखकर गोवर्धन खुश हो जाता है और उनको जाकर आलिंगन कर लेता है। तुम आ गए कृष्ण, कितनी देर लगा दी तुमने। आओ मेरे पास आओ, तुम कितने सुंदर हो कृष्ण, मैं तुम्हारे आभूषण ले लूं? नहीं नहीं, ये तो मैया यशोदा ने मुझे पहना है, अगर तुम इसे ले लोगे तो मैं घर कैसे जाऊंगा, मैया गुस्सा करेगी। दे दो ना कृष्ण। ठीक है, ले लो। गोवर्धन कृष्ण के गहने ले लेते हैं, फिर कुछ समय के बाद फिर उन्हें पहना देते हैं। ऐसा कई दिनों तक चलता रहा। गोवर्धन प्रतिदिन गहने उतारते और उनको पहना देते। एक दिन कृष्ण बोले, बस बस, यह तुम रोज क्या करते हो, मुझे रोज बुलाते हो, मेरे आभूषण ले लेते हो, फिर पहना देते हो, बस अब मैं नहीं आऊंगा, मैं जा रहा हूँ। कृष्ण, मुझे छोड़कर मत जाओ, मैं यहाँ कांच के टुकड़ों के लिए आया था, पर मुझे तुम मिल गए, अब मैं तुम्हारा सेवक बनकर जीवन व्यतीत करना चाहता हूँ कृष्ण, कृपया मुझे क्षमा कर दो, मुझे छोड़कर मत जाओ कृष्ण, कृष्ण मत जाओ। चुरा लिया ना तुम्हारा दिल, कहा था ना मैं भी चोर हूँ। उसी तरह परम भगवान, परम सुंदर
भगवान श्री कृष्ण के दर्शन के कारण वो डाकू बहुत बड़े संत बन गए और हमेशा के लिए वृंदावन में बस गए। सब गांव वालों की कृष्ण कन्हैया लाल की। मेरा नाम है चारा कुमारी, मेरे पापा का नाम है चंदन कुमार गुप्ता।